بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و ذبح ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں اور انشاءاللہ عزیز اس مختصر سے وقت میں ایک بہت ہی اہم عنوان پر کچھ روشنی ڈالنے کی بہرحال میں کوشش کروں گا. اور یہ عنوان باندھنے کی وجہ میری یہ رہی کہ بہت سارے سوالات لوگ مسلسل کرتے چلے جا رہے تھے کہ نماز میں کیا یہ چیز درست ہے, کیا یہ چیز کرنا چاہیے یا کیا یہ چیز نہیں کرنا چاہیے, یا اس چیز کا کیا معاملہ ہے, کیا نماز میں تھوڑا بہت حل لینا کس طرح سے ہوں گا, یا آدمی بچے کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے تو کیا کرے. تو بہت سارے سوالات نماز پہ گویا مسلسل آ رہے تھے. تو میں نے پھر ایک باب اس پر باندھا, ایک چیپٹر اس پر باندھا, اور کچھ باتیں جو سوالات لوگ کر رہے تھے اسی کو ایک شکل دے دی تاکہ اس میں سوالات کے جواب بھی ہو جائے اور بہت سارے جو مسکنسپشن ہے اس کا کلیریفیکیشن بھی ہو جائے, جس میں انشاءاللہ عزیز ہم نماز میں ناپسندیدہ امور, وہ امور جو پسند نہیں کیے گئے, دوسرا نماز کو خراب کر دینے والے کام, باطل کر دینے والے کام دوسرا وہ دیکھیں گے, اور تیسرا نماز میں وہ کام جو جائز ہیں انسان چاہے تو تھوڑا بہت جو کر سکتا ہے, جس کے تعلق سے لوگ سوالات کرتے ہیں کہ ایسا کیا درست ہے. تو تین باتیں, ناپسندیدہ کام, وہ کام جو باطل خراب کر دیتے ہیں, اور وہ کام جو اس میں جائز ہوں گے. یہ تمام چیزیں نماز سے ہٹ کر حرکات اور سکنات کے بارے میں ہوں گی, لیکن مطلب یہ نماز کے بارے میں نہیں, نماز میں جو حرکات اور سکنات ہوتے ہیں وہ مختلف چیزیں جو پسندیدہ نہیں ہیں, جو توڑ دیتی ہے یا نماز کو باطل کر دیتی ہے, اور وہ چیزیں جو نماز میں تھوڑی بہت حرکات سکنات جائز ہیں وہ انشاءاللہ عزیز آج رکھنے کی کوشش کروں گا, تاکہ ایک اہم عبادت جس کو ہم نماز کہتے ہیں, جس کو خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھنے کا بار بار قرآن نے حکم دیا, جیسے سورہ مومنون سورہ نمبر 23 کی اگر ابتدائی آیت پڑھے اللہ نے فرمایا قد افلح المومنون, کامیاب ہو گئے یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے. پھر ان کی صفتیں جو بیان کی, اس میں ایک صفت ہے کہ وہ نماز کو جو ہے خشیت کے ساتھ پڑھتے ہیں, نماز میں جو ہے ان کا دل اور اعضاء اور جوارے مطلب ان کا ذہن بھی نماز میں عبادت میں ہیں, ان کے ہاتھ پیر بھی نماز میں ہوتے ہیں, اور وہ خشوع کے ساتھ پورے دل جوئی کے ساتھ اپنی عبادتوں کو مکمل کرتے ہیں. اور اس طرح کی اور بھی کئی آیتیں آئی ہیں جس میں یہی بات بتائی ہے کہ مومنین جو ہیں نماز کو بہت زیادہ خشوع کے ساتھ پڑھتے ہیں. تو انہی چند باتوں کو جو ہے آپ کے سامنے رکھنے کی میں کوشش کروں گا, تاکہ ہماری نماز کا خشوع خراب نہ ہو, اور وہ چیزیں جو نماز میں کی جا سکتی ہے جو خشوع کے خلاف نہیں ہوتی ہے لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ یہ چیز نہیں کی جا سکتی, سمجھا؟ جیسا کہ نماز کی حالت میں کوئی سامنے سے اگر گزرے تو آپ اسے روک سکتے ہیں, لیکن بہت سے لوگ اس کو خشوع کے خلاف سمجھتے ہیں, اس حرکت کو, اس موومنٹ کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ نماز کی درستگی کے خلاف ہے, سمجھ رہے؟ تو بہرحال یہ بہت ضروری ہے کہ ان باتوں کو ہم سمجھیں, اور لوگوں کے سوالات پر مشتمل کچھ باتیں میں نے جمع کی. تو آئیے وہ کام جو نماز میں ناپسندیدہ ہے, نہیں کرنا چاہیے, اچھے نہیں ہیں, یا آپ کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یا صحابہ نے دیکھے اور پسند نہیں کی کہ بھائی ایسا مت کرو, اس طرح سے کہا. تو پہلے شروعات کریں گے وہ کام جو نماز میں پسندیدہ نہیں ہے اور ہمیں وہ کام نماز کی حالت میں نہیں کرنا چاہیے, ان سے ہم شروعات کرتے ہیں. سب سے پہلی چیز تو یہ کہ نماز میں سر کو ادھر ادھر کرنا
और आंखों से ऊपर नीचे या दाएं बाएं देखना ये पसंदीदा नहीं है, इससे मना किया गया है। याद रखें, नमाज की हालत में सर को घुमाना और नजरों का घुमाना, मैं कहूंगा फिर वो दाएं बाएं हो सकती है, ऊपर नीचे हो सकता है, ये पसंदीदा नहीं है। याद रखें, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं होगा कि कोई इंसान नमाज में इधर उधर देखे या सर को इधर उधर हलाए। बहुत सी मर्तबा देखा गया, हम लोग इस चीज़ को बहुत मामूली समझते हैं और नमाज में तो खड़े हैं, लेकिन नमाज में खड़े होकर भी लोग इधर उधर देखते हैं। मुझसे किसी ने एक बार मर्तबा सवाल किया कि नमाज में अगर कोई शख्स इधर उधर देखे तो हम उसकी नसीहत के लिए क्या करें, जबकि हमने उसे कई बार ताकीद की। तो मैंने उनसे कहा कि आप एक काम कीजिए, जब भी कोई शख्स नमाज में इधर उधर देखता नजर आए और आपको भी देखता हो तो आप सलाम कर दें उसको। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। अब सलाम जब करेंगे तो जाहिर सी बात है, जब वो आपको देख रहा होगा गैर शौरी तौर से आपको जवाब दे बैठेगा और उसको शौरी तौर से समझ में आ जाएगा क्या गलती करता है वो। तो नमाज में सर को हलाना और नजरों से इधर उधर देखना दुरुस्त नहीं है। बहुत सारे लोग इतना घूरते हैं, इतना नमाज में लोगों को देखते हैं इधर उधर दाएं बाएं जानिब, कि कभी कभार दूर से कोई मुसल्ली भी जा रहा तो वो समझता है वो उसको देख रहा है सामने वाला, चूंकि उनकी नजरें नीचे नहीं होती है। नमाज में सर नीचे की तरफ होगा और नजरें सजदा गाह, मतलब जहां आप सजदा करते हैं, जहां सर आपका टिकता है वहां होंगी अदर की। ये तरीका है, आप जब सजदा गाह की तरफ नजरें होंगी तो आदमी इधर उधर कैसे देखेंगे, सर नीचे है और आंखें सजदा गाह की तरफ है जहां सजदा कर रहा है आदमी, ठीक। तो जब ऐसा करेगा तो आदमी इधर उधर देख ही नहीं पाएगा, तो ये बहुत नापसंदीदा अमल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी की रिवायत है, आपने फरमा कहा, वक्तिलासुन यजतलिसुहु शैतानु मिन सलातिल अब्द। आप फरमाते और कहते हैं ये एक झपट है जो शैतान नमाजी के ऊपर मारता है, मतलब जब एक नमाजी नमाज में सर को हलाता है इधर उधर देखता है तो एक किस्म से ये शैतान का अटैक होता है उसकी इबादत को कमज़ोर करने के लिए, उसके खुशू के लेवल को डाउन करने के लिए, उसके जहन में को इबादत से निकाल कर, प्रेयर और वर्शिप से निकाल कर कहीं और वो कंसंट्रेशन ले जाता है, उसका जहन घुमाता है। तो ये बात बड़ी अहम है याद रखी, ठीक, कि जब नमाज में हो तो हम देखें, इसलिए कि ये शैतान का अटैक है, हमला है। वो नहीं चाहता कि इंसान कोई भी काम दिल जोई से पूरा दिल लगा कर करे, और ख़ास तौर से रब को जो राजी करने वाले आमाल है उसमें तो बहुत ज्यादा वो याद दिलाता है, ये काम करना है, फलां करना है, इधर देखो उधर देखो, यहाँ क्या चल रहा है वहां क्या चल रहा है। तो आपने फरमाया तो शैतान का अटैक है जो इंसान पर होता है। तो हमें कोशिश करना चाहिए कि हम नमाज के अंदर सर को इधर उधर ना घुमाएं, आंखों से ऊपर नीचे दाएं बाएं ना देखें, ये बिल्कुल पसंदीदा अमल नहीं है, बल्कि ये शैतान हमारी नमाजों को इबादत को कमजोर करने के लिए ये काम करता है, इस बात को हम जहन में रखें। दूसरा काम, आसमान की तरफ नमाज में देखना, ऊपर की तरफ नमाज में देखना ये दुरुस्त नहीं है। इब्तदाई दौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ाते तो बहुत सारी चीज़ों की इजाज़त थी, जैसे कि कोई सलाम करता तो सहाबा जवाब दे देते थे, जब सलाम फेरा जाता तो हाथ उठाकर सलाम फेरा जाता था, ठीक है, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। नमाज में कभी कभार ज़रूरत की बातें भी कर ली जाती थी, ये इब्तदाई मराहिल थे। इसी तरह नमाज में आसमान की तरफ भी सहाबा देखते थे, जैसा खुद अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि हम बार बार आपके चेहरे का आसमान की तरफ उठना देखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में पढ़ते, दुआ करते और आसमान की तरफ देखा करते ताकि क़िबला जो है रुख बदल दिया जाए। कुरान के अंदर ये कि हम आपके चेहरे का बार बार आसमान की तरफ उठना देखते हैं, आज से हम क़िबले को जो है बदलते हैं और अब तुम जहाँ कहीं भी रहो मस्जिद हराम की तरफ अपना चेहरा किया करो। तो ये इब्तदाई दौर था, लेकिन बाद में आपने चेहरे को ऊपर उठाने से नमाज में मना कर दिया। याद रखिए, बहुत सारे लोग बिना किसी वजह के चेहरे को नमाज में ऊपर उठाते रहते हैं, हर थोड़ी देर को ऊपर उठाते रहते हैं, ठीक, कोई वजह नहीं होती है उनके पास, एक आदत सी बन जाती है कि एड़ियों पर उचकते हैं नमाज में और चेहरे को ऊपर ले जाते हैं। चेहरे को नमाज में नीचे, मैंने जैसा बताया, नीचे रखना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते और कहते हैं, सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत, आपने फरमाया और कहा, जो लोग नमाज में अपनी नजरें आसमान की तरफ उठाते हैं वो इस काम से रुक जाएं, और आगे फरमाया, या फिर इनकी जो है निगाहें उचक ली जाएंगी, मतलब जो लोग नमाज की हालत में ऊपर अपना चेहरा कर रहे हैं वो इस अमल से रुक जाए, कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला इनकी नजरें उचक ले, मतलब इनकी बीनाई, इनकी रोशनी, इनकी आंखों से वो देखते हैं उसको छीन लिया जाए। तो नमाज की हालत में ऊपर देखना और चीज़ों को देखना, याद रखिए ये मना है, और ख़ास तौर से ऊपर के ताल्लुक से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना किया कि नमाज में ऊपर की तरफ ना देखो, कहीं तुम्हारी निगाहें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस अमल की वजह से छीन ना ले, मतलब ये गलत अमल है, इससे अपने आप को हमको
रोकना चाहिए अदर की। इसी तरह जो है नमाज की हालत में जो है पहलुओं पर हाथ रखना, पहलुओं पर हाथ रखने से मुराद जो है नमाज के, जैसे कि आप सबने एक रिवायत ने फरमाया कि कोई नमाज की हालत में कोख पर हाथ ना रखे, एक में है कि पहलुओं पर हाथ ना रखे, मतलब इस तरह से ना खड़ा हो। ठीक, नमाज में ये जो हिस्सा होता है पहलू, मतलब साइड का जो हिस्सा होता है, ठीक, इस पर हाथ रखकर खड़े होने से मना किया गया है नमाज की हालत में। इसके पीछे क्या वजह रही हदीस में वल्लाहु आलम कि क्यों आपने इस अमल से रोका, क्या करते थे लोग ये नहीं पता, लेकिन एक बात तो जाहिर है कि अगर कोई इंसान हाथ नहीं बांध सकता किसी वजह से और रख सकता है तो वो फिर रखे हुए हाथों को छोड़ दे फिर नीचे, लेकिन पहलुओं पर रखना नमाज की हालत में या कोख पर हाथ रखना, मतलब पेट के इस हिस्से पर हाथ रखना, इस तरह से नमाज की हालत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। ठीक, इसी तरह जो है लटके हुए बालों को या आस्तीन के कपड़े को या फिर कुर्ते को या फिर कोई और इंसान जो ड्रेस आजकल लोग पहन ले रहे हैं, बार बार दुरुस्त करना, जैसे कि बाल सामने आ रहे हर बार पीछे ले जा रहा है, आस्तीन जो है आदत होती है कुछ लोगों को खींच के, हालांकि वो फोल्ड नहीं करते, अब नमाज में भी उतर जाती है तो फिर नमाज में खींचते हैं उसको, फिर वो नीचे उतर जाती है फिर खींचते हैं, या फिर कुर्ते को, उनको ऐसा शक होता है कि वो नमाज में पीठ में अटक गया होगा, पैंट के अंदर पजाम चला होगा, हर बार जब खड़े होते हैं तो कुर्ते को पीछे से खींचकर सीधा करते हैं। ठीक है, इसी तरह जो है अपनी पैंट को या किसी भी चीज को, कपड़े को बार बार नमाज में सुधारना ये दुरुस्त नहीं है। एकाध बार हो जाए, जरूरत के तहत हो जाए तो एक अलग चीज है कि वो अटक अटक गया है, किसी के पैर में अटक रहा है, हर बार मेरा कुर्ता इतना लंबा है तो मैं समेट सकता हूँ, लेकिन कंटिन्यूसली सिर्फ अनकॉन्शियसली अमल को लोग करते रहते हैं, बालों को सुधारते रहते हैं, ये दुरुस्त नहीं है। या तो अपने बालों को आप अच्छे से जमा लें, अच्छे से दबा दें या अच्छे से बांध लें, लेकिन नमाज में बालों को हर बार सीधा करना ये दुरुस्त नहीं है, या फिर बालों में खामोखा हाथ डालना ये दुरुस्त और पसंदीदा अमल नहीं है, या इसी तरह कपड़ों को सीधा करना, ख़ास तौर से उन नौजवानों को मैं कहूँगा जो छोटे छोटे कपड़े पहन ले रहे हैं आजकल, इतना छोटा शर्ट होता है कि वो क्या होता है कि वो शॉर्ट शर्ट बोलते हैं, पहले ही ऊंचा हो जाता है। अब होता है कि जब नमाज में आदमी झुकता है तो झुकते वक्त जो है पीछे जो कमर का हिस्सा उसका खुल जाता है, खुल जाता है, और पैंटें भी ऐसी पहनते हैं कि जो बहुत नीचे होती है कमर पर, अब जब आदमी झुक जाता है तो इम्कानात होते हैं बल्कि हो जाता है कि उसकी कमर दिखती है, तो फिर कमर छुपाने को रुकू में जाते वक्त उसको खींचते, रुकू से उठते वक्त उसको खींचते, रुकू में जाते वक्त फिर उसको सीधा करते, सजदे से उठते फिर उसको, कभी कभार तो दो उंगलियां डाल के अंदर खोजते रहते उसको, हर रुकू में हर सजदे में उंगली डाल के खोजते रहते कि वो क्यों तो निकल जा रहा है और कमर नजर आ जाती है। और याद रखिए, कई बार मैंने देखा हूं कि वाजे तौर से औरत और सतर छुपाने का हिस्सा भी उनका खुल जाता है रुकू के अंदर, तो वाजे तौर से इतने नीचे पैंट और इतना ऊंचा शर्ट होता है कि जब वो रुकू करते हैं या सजदे करते हैं तो वाजे तौर से कमर दिख जाती है अदर की, और नमाज की हालत में सतर दिखने से, सतर खुल जाने से नमाज टूट जाती है, वजू नहीं टूटता है लेकिन नमाज टूट जाती है। तो अपनी नमाज की खैर मनाएं और ऐसे कपड़े ना पहने जो कपड़े आपकी नमाज को या हमारी नमाज को बर्बाद और ख़राब करते हैं। याद रखें, क्यों ऐसे लिबास पहने जिसके वजह से नमाज ही ना हो सके, ठीक है, लेकिन मैं हरगिज़ नहीं कह रहा हूँ कि नमाज छोड़ दे, लेकिन नमाज पढ़ते रहें और नमाज को सही अंदाज से पढ़ते रहें। तो लिहाजा शॉर्ट शर्ट नमाज में पहन रहे हैं या ऐसी पैंटें जो कमर तक आती है, नीचे तक आती है, जब रुकू करते हैं तो पीठ नज़र आ जाती है, या रुकू करते वक्त या सजदे में जाते वक्त कंटिन्यूसली फिक्र जहन में होती है कि इसको सीधा करना है, इसको सीधा करना है, ये दुरुस्त नहीं। इसलिए कि नमाज में खामोखा कपड़ों से खेलना, सुधारना, डालना, जमाना ये दुरुस्त नहीं है। इसी तरह बालों को पीछे करना हर थोड़ी देर को नमाज की हालत में, जिनके लंबे होते हैं, ये दुरुस्त नहीं होगा। इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और कहते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत, आपने फरमाया मुझे 7 हड्डियों पर सजदा करने का हुक्म दिया है, मुझे 7 हड्डियों पर रुकू करने, सजदा करने का हुक्म दिया है, और ये कि मैं कपड़ा बालों को ना समेटूं। मुझे क्या हुक्म दिया गया है, देखिए जब हुक्म की बात आ रही मतलब ये अल्लाह की तरफ से बात है कि मुझे नमाज को 7 हड्डियों पर, 7 हड्डियों पर, तो 7 हड्डियां कौन कौन सी होती है, एक हड्डी सर की होती है, सर और नाक मिलाकर एक ही हड्डी है चूंकि स्कल के अतबार से एक है, दूसरे 2 हड्डियां दोनों हाथ होते हैं, तीसरे 2 हड्डियां दोनों घुटने होते हैं, और उसके बाद दोनों पैर, तो पैर के 2 उंगलियां जो मुड़ती है वो हड्डियां, उसके बाद घुटने के वो 2, वो 4 हुए, हाथों के 2, ये 6 हुए, और सर का एक स्कल, ये हुए 7।
تو سات ہڈیوں پر سجدہ کرنے کا حکم ہوا ہے، اور مجھے یہ بھی حکم ہوا ہے کہ میں اپنے بالوں کو اور اپنے کپڑوں کو نماز میں نہ سمیٹوں۔ بہت سارے لوگ نماز میں اتنا بڑا کپڑا پہن کے آ جاتے ہیں کہ نماز اپنی جگہ رہتی، رکعت باندھنے کے بعد کنٹینیو صرف کپڑے کو ہی سدھارتے رہتے ہیں، ادھر کا کپڑا لے کے ادھر ڈالتے ہیں، ادھر کپڑا لے کے ادھر ڈالتے ہیں، ادھر سے پکڑ کے رومال کو ادھر صحیح کرتے، ادھر سے پکڑی صحیح کرتے، ادھر سے پکڑی ادھر کھینچے۔ مطلب ایسے لباس آپ نہیں پہن سکتے جس کو آپ کو نماز میں سدھارنا پڑے، اس لیے کہ نماز خشوع کے لیے ہے، کپڑوں کو سدھارنے کے لیے نہیں ہے، کپڑوں کو سمیٹنے والا عمل نہیں ہے یہ۔ تو کپڑے سمیٹتے رہتے پوری نماز بھر، اور کبھی کبھار لوگ تعجب کرتے ہیں کہ نماز پڑھ رہا ہے کیا کر رہا ہے، ہر اس میں ہو جاتا ہے۔ کبھی کوئی نمازی کا سین کیمرے میں آ جائے، سمجھ لیجیے ہوتا ہے، کبھی کچھ مساجد میں کیمرے ہوتے ہیں جس کو لائیو دیکھتے ہیں، اتنی حرکت کہ دوسرا آدمی تعجب میں پڑ جاتا ہے، اس کی نماز صحیح ہے میری نماز صحیح ہے، اتنی حرکت تو۔ اور عموماً الحمدللہ ہندوستان میں لوگ بہت کم حرکت نماز میں کرتے ہیں، لیکن بالخصوص عربوں کو دیکھا گیا اتنی حرکت نماز میں کرتے ہیں، وہ بھی یہ والی، بالوں کو سدھارنے والی اور کپڑوں کو سدھارنے، جبکہ آپ نے فرما رہے مجھے سات ہڈیوں پر سجدہ کرنے کا اور کپڑوں اور بالوں کو نہ سمیٹنے کا حکم دیا گیا ہے، مطلب اس بات کا خاص خیال رکھنے کا کہا گیا کہ یہ عمل مجھ سے نہ ہو۔ تو ایسا لباس مت پہنیے پھر جس کو آپ کو سمیٹتے رہنا پڑ رہا ہے، ٹھیک، اتنا لمبا پہن لیا کہ بازو والے کا اٹکتا ہے تو آپ نماز میں سوچ رہے کہ پہلے کھینچ لیتا کہ وہ اٹک نہ جائے، یا اٹھتے وقت کوئی پیچھے کا نمازی اس کا سر رگڑا نہ جائے کیوں تو اتنا لمبا ہے کہ سجدہ اس کا اس پہ ہو رہا ہے، یا پیچھے کا نمازی پریشان ہے تو جھکتے بھی ہے تو پھر سمیٹتے ہیں جمع کرتے ہیں، مت پہنیے پھر۔ چست لباس کا اسلام حکم نہیں دیتا، بہت ٹائٹ، لیکن اتنا بھی وہ مت کیجیے کہ اس کو سمیٹنے کے اندر آپ کا وقت ضائع ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑے کو سمیٹنا، بالوں کو سمیٹنے سے منع کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں نماز کے تعلق سے، جس کے اندر جو عموماً ہم عمل کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ انگلیوں کو انگلی میں ڈالنا اور اس سے آواز کرنا لوگ کرتے ہیں نماز کی حالت میں، انگلی جیسا نماز میں کھڑے ہو جاتے اور کھڑے کھڑے پھر کنٹینیو نماز چلو، پھر یہ انگلی لیا پھر توڑ لی پھر کنٹینیو نماز چلو، یہ ہاتھ ڈال کے پھر کنٹینیو نماز چلو، یا اٹھتے وقت آپ دیکھیں نماز یوں کرتے پھر کنٹینیو نماز چلو، یہ منع ہے انگلیوں کا نماز کی حالت میں توڑنا، یا ان کو اندر ایک میں ایک ڈال کے اس طرح سے جس کو چٹخارے لینا کہیں گے، انگلیاں آواز کرتی جس کی وجہ سے، یہ نماز کی حالت میں، اس لیے کہ خشوع کے خلاف ہے۔ اب جیسی انگلیاں ٹوٹنے کی آواز آئیں گی بازو والا بھی پریشان ہوتا ہے کیا ہو رہا ہے، اس کا بھی کنسنٹریشن ہلتا ہے، ٹھیک، اور وہ بھی دیکھتا ہے کہ میں کیا ہو رہا ہے، تو یہ درست نہیں ہے۔ تو اپنے جو ہے ہاتھوں کو کھیلنا اس طرح سے درست نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، ابن ماجہ کی روایت ہے، نماز میں اپنی انگلیوں کو نہ چٹخاؤ، مطلب نہ توڑو، ان کی آواز نہ کرو نماز کی حالت میں، تو نماز میں انگلیوں کو نہیں توڑنا چاہیے، اس بات کو بھی ہم یاد رکھیں۔ اسی طرح نماز کی حالت میں جو چیز ناپسندیدہ ہے وہ یہ ہے کہ سجدے کی جگہ پر ایک سے زیادہ مرتبہ اگر کنکریاں یا کچھ چبھنے والی چیزیں تو کنٹینیو اس کو صاف کرنا یا ہٹانا، یا اپنے سر کو صاف کرنا اور ہٹانا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے منع کیا کہ بار بار کوئی یا تو سجدے کی جگہ کو صاف کرے یا تو اپنے سر کو صاف کرے۔ اب یہ چیز کہاں کہاں لاگو ہو سکتی، ایک جہاں دھول ہے مسجد میں، کبھی ایک صف بھرتی ہے، اب کبھی کبھار لوگوں کو جوش آ گیا، دو چار صف کے لوگ آ گئے، تو اب جو ریگولر نمازی یا جو عام لوگ پیچھے پریشان ہوتے، اتنی دھول رہتی کیونکہ وہاں ریگولر نماز نہیں ہوتی، یا چھت پہ چلے جانا پڑتا کبھی، تو یاد رکھ لیجیے اب اگر آپ دھول میں نماز پڑھ رہے ہیں تو مٹی اور دھول پاک ہوتی ہے۔ بہت سے لوگ پھر کیا کرتے ہیں، جب ایسی مٹی دھول دیکھتے ہیں سجدے میں جاتے وقت تھوڑا سا اس کو صاف کرتے ہیں، پھر اٹھنے کے بعد سر کو صاف کرتے، کونی صاف کرتے، یہ کونی صاف کرتے، گھٹنے صاف کرتے ہیں، کچھ نہیں کریں گے ہم۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے اب یہ دھول مٹی کا ہی معاملہ ہے تو آپ سمجھ لیجیے یہی تقدیر ہے آج کی، کہ آپ کے کپڑے آج خراب ہونے والے ہیں اس کے اندر۔ اور نماز میں کپڑے خراب ہو اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی، کہاں کہاں کپڑے خراب نہیں ہو جاتے ہیں انسان کے، ہے نا؟ تو لہٰذا ان نیسری ایکشنس نہ کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں، یہ سنن ابو داؤد کی اور جامع ترمذی کی روایت، آپ نے فرمایا اور کہا، سجدے کی جگہ میں ایک سے زیادہ کنکریاں ہاتھ پر ہاتھ نہ پھیرو، مطلب اگر کنکریاں ہیں چبھنے والی چیزیں تو ایک سے زیادہ بار ہاتھ نہیں، ون ٹائم کر سکتے، اس کا مطلب ایک سے زیادہ بار مت پھیرو، مطلب ایٹ ون ٹائم نماز کی حالت میں۔ تو بیسٹ پارٹ کیا ہوں گا، میں کہوں گا آپ جہاں سجدہ کر رہے ہیں، ویسے عموماً مسجد میں ایسا ایشوز نہیں کھڑے ہوتے ہیں، لیکن مسجد سے ہٹ کر کبھی نماز کا موقع آ جائے، جیسے جمعہ ایکسٹرا لوگ آگے باہر تک چلے گئی صف، یا جب مسجد بن رہی ہے ابھی اور آپ نماز کو چلے گئے تو اینٹ مٹی پتھر وہاں ہوتا ہے، یا پھر کوئی بنی ہوئی مسجد میں ایک آدھ کنکر پتھر آ جائے، تو آپ پہلے سجدے جائے دیکھ لیا، اسی جگہ پہلے ہی صاف کر لے۔ اگر نماز میں ضرورت ہے تو صرف ایک بار صاف کر سکتے ہیں، یا تو وہاں ایک بار یا تو یہاں ایک بار، کیا کرنا ہے آپ سوچ لیجیے، تو پہلے ہی آپ صاف کر لیں تاکہ کھڑے نہ ہو۔ جھکنے کے بعد کبھی چٹائی پہ آپ نے سجدہ کیا اور
एकदम बेहतरीन नोकीला कंकर आया, ऐसी जगह आता जहां बिल्कुल आपका सर टिकता जाकर, तो फिर एक बार तो इजाजत है, आप फौरन उसको हाथ से बाजू कर ले सकते हैं, उठा के आप जेब में रख ले सबसे अच्छा, ताकि दूसरों को बाद में ना छुपे, बाद में मस्जिद के यार फेंक दे ले जाकर उस। ठीक, बहरहाल तो एक से ज्यादा आपने फरमाया कहा जब तुम में से कोई नमाज के लिए खड़ा हो तो कंकरियों को ना छुए। ठीक है, आगे फरमाया, बल्कि माफ करना, पहली जो रिवायत पढ़ रहा था मैं वो ये थी कि सजदे की जगह आप फरमाते हैं, सजदे की जगह में जो है, अच्छा वो हदीस के अल्फाज यूँ हैं, जब तुम में से कोई नमाज के लिए खड़ा हो तो कंकरियों को ना छुए, इसलिए कि रहमत नमाजी के सामने से आती है। जब तुम में से कोई शख्स नमाज पढ़ रहा हो और कंकरियाँ सामने हो तो बार बार हाथ ना फेरो, इसलिए कि रहमत नमाज में सामने की जानिब से आती है। जो अल्लाह का रहम होता है इंसान पर वो सामने की तरफ से आता है, लिहाजा कोई शख्स कंकरियों की तरफ हाथ ना फेरे बार बार। आगे एक रिवायत में आप फरमाते और कहते हैं, और कहते हैं अगर तुम ऐसा करना ही है तो एक बार कर सकते हो, अगर तुम्हें ज़रूरत है कुछ करने की तो एक बार में कंकरियां साफ कर सकते हो, तकलीफ दे चीज़ को हटा सकते हो, याद रखिए। ठीक, अब आम तौर से कंकरियां ईजा नहीं देती हैं, गोल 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 होते हैं, खाली इतना है कि बेचैनी पैदा कर देते हैं, लेकिन ईजा देने वाली चीज़ को आप हटा सकते हैं। फिर एक बार हो दो, जैसे काटे आ गए गलती से, कुछ ऐसी ईजा दे रहा है ना, आप सजदे ही नहीं कर पाएंगे, जिसम को नुकसान होगा तो अगले सजदे और अगली नमाज ज़ाया होंगी। ईजा देने का अलग चीज़ है, कंकरियाँ ईजा नहीं देते हैं। रेत अमूमन आसम के ज़माने में रेत आ जाया करती थी, ये रेत ईजा नहीं देती है कभी भी, हाँ इतना है कि बेचैनी पैदा कर देती है। धूल मिट्टी ईजा नहीं देती है, कोई उससे तकलीफ नहीं होती, लेकिन एक बेचैनी पैदा करती है, तो उस बेचैनी को आपको अपने से दूर रखना है, तो नमाज में दुरुस्त नहीं। बहुत सारे लोग नमाज में हर सजदे में कंकर साफ करते हैं, हर सजदे में सर साफ करते हैं, हर सजदे में धूल लग जाने का अंदेशा है, तो बहुत से लोग तो मैंने सजदे से उठते वक्त हाथ भी साफ करते हो देखा, सजदे में जाने से कभी धूल लगने का इम्कान है तो हाथ भी साफ करते हैं, उठते उठते घुटने को भी एक एक बार ऐसा हाथ से साफ करते हुए, हाथ को साफ करते फिर खड़े होते हैं, बिल्कुल दुरुस्त नहीं होगा। हम एक बार कोई हरकत करना है तो कीजिए, उससे ज़्यादा ये अमले कसीर कहलाएंगा, एक खामुखा का ऐसा अमल जो नमाज का हिस्सा नहीं आप कर रहे हैं वो कहलाएंगा। ठीक, इसी तरह जो है आप सब फरमाते हैं और कहते हैं इसके अलावा और कोई भी ऐसा अमल जो बेकायदा हो, जो नमाज की दुरुस्तगी में नहीं है, नमाज का पाठ नहीं, वो नहीं करना चाहिए, कुछ भी हो सकता बेकायदा, जैसा कि लिबास को सीधा करना बार बार, दाढ़ी में बार बार हाथ डालना, मूछों को नमाज की हालत में सुधारना, बालों को नमाज की हालत में सुधारना, एक्स्ट्रा है कपड़े को छोटा पहन के आगे तो हर बार नमाज में खोजते रहना, या इन निकलने का डर है तो हर बार खड़े हो गए, कुछ लोग वो करते हैं, या कुछ लोग तो पूरा नमाज से उठने के बाद पूरा इधर का पैजामा ऊपर, इधर के पैंट इधर से खींचते इधर से खींचते, फिर हर बार नमाज के लिए खड़े होते हैं। ठीक, तो ये दुरुस्त नहीं हो कोई भी अमल, या फिर नमाज में खामोखा आवाज़ें निकालना, बहुत सारे लोग नमाज के अंदर जो है डकारे लेते हैं, हालांकि वो डकार फितरी नहीं होती है, फितरी आ जाए तो इजाज़त है, गैर फितरी डकारे लेते हैं, गैर फितरी डकारे क्या तोड़ ओ और इतनी देर तक चलती है और वो डकार समझ में आती है कि ली जाती है जो होता ना एक्स्ट्रा, नमाज में डकार नहीं, या नमाज में उचकते हैं एड़ियों पर हर थोड़ी देर को, थोड़ी देर हर थोड़ी देर को एड़ियों पर जाते और आते हैं। ठीक, जैसा कि कोई एक्सरसाइज चल रही है उसके अंदर, या पता नहीं कोई नमाज का अमल है कि इस तरह से किया जाए, ये तमाम काम और भी जो नमाज को कमज़ोर करता है, नमाज के अमल में डिस्टर्बेंस पैदा करता है, जो नमाज का पार्ट नहीं है, पार्ट को नहीं कह रहे तो आप बोलेंगे अरे हाँ देखो आप लोग नमाज में उंगली को हरकत देते ना हमको डिस्टर्ब होता, ये नमाज का पार्ट है, नहीं आप लोग रफेदान करते ना उससे डिस्टर्बेंस होता है, ये नमाज का पार्ट है, जो नमाज से हटकर अमाल है उनको नहीं करना चाहिए, इसलिए कि उससे आदमी डिस्टर्ब होता है, फितरी अमल से आदमी डिस्टर्ब, गैर फितरी अमल से आदमी डर भी जाता है डिस्टर्ब भी होता है। ठीक है, तो ये काम नमाज में नहीं करना चाहिए। अब वो काम जो नमाज की हालत में करना मना है या जिससे नमाज ख़राब हो सकती है वो भी इंशाल्लाह देखेंगे, कुछ और बाकी चीज़ें। इसी तरह नमाज में सुकून इख्तियार करना चाहिए, तो ऐसा कोई भी काम जैसे बाल जमा रहे, डकार ले रहे, ये सब क्या होता है, सुकून के खिलाफ है। सही मुस्लिम की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कहते हैं नमाज में सुकून इख्तियार करो, आप फरमाते इस्कुनु फिस्सलाती, नमाज में ऐ लोगों सुकून इख्तियार करो, तो हमें चाहिए कि हम नमाज में सुकून इख्तियार करें, खामोखा ना लें। इसी तरह जिस चीज़ से नमाज के अंदर पसंदीदा नहीं है, नहीं करना चाहिए, उनमें ये चीज़ भी है कि रुकू या सजदे में कुरान की किरत करना ये दुरुस्त नहीं है, या कुरान को पढ़ना दुरुस्त नहीं है। बहुत से लोग सवाल करते हैं क्या ना सजदे में कुरान पढ़ सकते हैं या रुकू में कुरान पढ़ सकते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना किया और आपने फरमाया कि सही मुस्लिम की रिवायत है मुझे रुकू और सजदे में तिलावत कुरान से, कुरान की किरत से मना किया गया है। तो रुकू और सजदे में नमाज में कुरान आप नहीं पढ़ सकते। इसी से कुछ उलमा लिखते हैं कि नमाज की मतलब सजदे और रुकू में नमाज में कुरानी दुआएं भी नहीं पढ़ना, दुआ कर सकते हैं वो दुआएं जो आप समझे साबित है वो कीजिए,
या फिर अपनी जबान मतलब अरबी के अंदर जो दुआएं आपको याद है आप वो कर सकते हैं, लेकिन नमाज में जो है कुरानी दुआएं नहीं कर सकते, मतलब रुकू और सजदे में। इसके अलावा आप कीजिए, फिर क़याम में कर सकते हैं, मना नहीं, बहुत सारे आपसे खुद साबित है, लेकिन इनमें रुकना चाहिए। तो लोग सवाल करते हैं तो ये भी पसंदीदा नहीं। इसी तरह जब इंसान को रफ़ाए हाजत पेशाब या पैखाने की ज़रूरत हो उस हालत में नमाज पढ़ना दुरुस्त नहीं है बल्कि मना है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अरे यार वजू करना बहुत जान प्यारा, जो वजू है उसको कंटिन्यू कर लेते हैं, हालांकि पेशाब बहुत ज़ोर से आ रहा है, लेकिन अब वजू भी टूट जाएगा, फिर नमाज मजबूरी अलग चीज़ है कि एक ही रकात बाकी है और इसके बाद जमात नहीं है, तो जमात का सवाब जा रहा है एक अलग चीज़ है, तो आदमी कभी कंट्रोल में हो, लेकिन उमूमी हालत में ये पसंदीदा अमल कभी कभार हो जाए तो ठीक है, हमेशा पसंदीदा नहीं है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इसी तरह जब इंसान को खाने की ज़रूरत हो और भूख लगी हो तब भी नमाज पढ़ने से मना किया गया है, ठीक, इसलिए कि जब इंसान पेशाब और पैखाने की ज़रूरत महसूस करेगा तो क्या अल्लाह की इबादत में उसका कोई ध्यान रहेगा, बताइए आप। और इसी तरह अगर भूखा हो तो क्या इंसान कंसंट्रेट कर सकता है अपनी नमाज में, ठीक, नहीं कर सकता। तो इसीलिए अल्लाह के रसूल ने फितरी चीज़ों को, इस्लाम ने फितरी चीज़ों को अव्वल दर्जा दिया, कहा कि पहले कर लो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और फरमाया कहा, और देखिए अल हदीस के अल्फाज इस तरह से, ये सुनन अबू दाऊद की रिवायत है, खाने की मौजूदगी और पैखाने या पेशाब की हाजत में नमाज जायज़ नहीं है। ला सलाता, आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, नमाज नहीं है जब इंसान को खाने की ज़रूरत महसूस हो और पेशाब या पैखाना जाना हो तो तब वो नमाज नहीं पढ़ेगा। तो अब अगर लोग सवाल करते क्या खाना है, भूखे हैं, हम नमाज पहले पढ़ लें, तो खाना पहले खा लीजिए, ज़रूरत से फारिग होना है तो पहले हो जाइए फिर नमाज के लिए खड़े हो, ये ज़्यादा बेहतर है। इसी तरह जो है तशहुद में एड़ियों पर बैठने से आपने मना किया, एड़ी मतलब क्या है, पैर को इस तरह से मोड़ देना और पैर की जो ऊपर की हड्डी एड़ी जिसको कहते हैं पिछला हिस्सा पैर का वो ऊपर आ जाता है और दोनों एड़ियों पर कमर रखते हैं, ये अमल दुरुस्त नहीं है। एड़ी पर बहुत से लोग बैठते हैं, दोनों एड़ियों को मतलब दोनों पैरों को मोड़ते हैं, एड़ी ऊपर आ जाती है और उस पर कमर अपनी रखते हैं, ऐसा बैठने से मना किया गया है, याद रखिए इस बात का हम खास तौर से ध्यान दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत फरमाया, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, शैतान की तरह मत बैठो, मतलब एड़ियों पर मत बैठो। आपने एक शख्स को देखा वो एड़ी पर बैठा था, आपने कहा शैतान की तरह मत बैठो, मैं आयशा फरमाती है वो एड़ी के बल बैठा था, इसका मतलब एड़ी पर मत बैठो, मत बैठो। और सजदे की हालत में अपने हाथ को जानवरों के जैसा, दरिंदों के जैसा, ये की रिवायत में अल्फाज है कुत्ते के जैसा ना रखो, मतलब सजदा जब करते वक्त पूरा हाथ नीचे ना रखो बल्कि सिर्फ हथेली नीचे और हाथ ऊपर उठना चाहिए। ये हुक्म मर्द के लिए भी और ये हुक्म औरत के लिए भी है। बहुत सारी औरतें जब सजदा करती है तो बिल्कुल वो दरिंदों की तरह, जानवर की या कुत्ते की तरह, ये दो पूरा हाथ और पूरी कोहनी जमीन पर लगी होती, नहीं, कोहनी जमीन से उठना चाहिए नमाज की हालत में। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा गया, आप नमाज में सजदे की हालत में जब हाथ टेकते तो कोहनियाँ इतनी उठ जाती कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कपड़ा अगर लिबास छोटा होता तो बगल की सफ़ेदी नजर आया करती, बगल की सफ़ेदी पीछे देखने वाले को नजर आ जाती, इसलिए कि सहाबा के बाद बहुत कम कपड़ा मैसर होता था और बहुत सी बार रिवायत में आता था एक चादर लेते थे वो लोग, चादर को बीच में से सुराख करके सर से डाल लेते थे और बाजू से बांध लेते थे, समझे आप, तो जिसके वजह से ये हिस्सा खुला रहता है उसमें, ये हिस्सा पैक नहीं हो पाता है कभी, और जब आदमी नमाज पढ़ेगा सजदा यूं करेगा तो ये खुल जाएगा तो अंदर बगल दिख जाता है, समझ रहे आप, तो आपके बगल की सफ़ेदी नजर आ जाती। तो लिहाजा आपने एड़ियों पर बैठने से कायदे में मना किया है, ठीक है, एड़ियों पर, एक एड़ी पर बैठना तो खुद सुन्नत से साबित है। नमाज में अगर दो कायदे हैं तो पहले कायदे में आप एक पैर को मोड़ देंगे, उल्टे पैर को, उल्टे पैर को मोड़कर उस पर कमर टेकेंगे और एड़ी बाजू से ऐसी खड़ी रहेंगी, ये तो पहला हुआ। दूसरे कायदे में क्या करना है आपको, अगर नमाज में दो कायदे हैं तो आप उल्टे पैर की मांडी पर बैठेंगे और उल्टे पैर को सीधे पैर के नीचे से बाहर निकालेंगे, तवरुक कहते हैं उसको अरबी में, कि उल्टा पैर ऐसा रखा हुआ है आपका, माफ करना, सीधा पैर और उल्टा पैर कि मांडी पर आप बैठे हैं लैप पर और वो पैर टेढ़ा होकर ऐसा बाहर, जैसा औरतें हमारे पास करती है आमतौर से, मर्द नहीं पड़ते वैसे, तवरुक करती है औरतें, देखिए कायदे, उनके कायदों में वो सुन्नत है आप की, तो बहरहाल वो करना चाहिए। तो एड़ी पर बैठना नमाज में दुरुस्त नहीं है,
पहले उसमें भी एड़ी बाहर रहेंगी और दूसरे उसमें पैर उसके नीचे से निकाला जाएगा, याद रखें, ठीक है। तो बहरहाल एड़ी पर बैठने से आपने मना किया है नमाज की हालत में, तो बहुत से लोग एड़ी बैठते हैं, वो एहतियात करें। और दरिंदों के जैसे अपने सजदे में हाथ रखने से भी आपने मना किया, मतलब जानवरों के जैसा हाथों को पूरा रखना मना है, और ये दोनों के लिए मना है। हदीस में कहीं नहीं कि ये औरतों के लिए दुरुस्त है, मर्दों के लिए मना है। आपने कहा हदीस के अल्फाज इस तरह से है, सही मुस्लिम की रिवायत, शैतान की तरह ना बैठो, मना फरमाया, और कहा कि इससे भी रोका करते कि इंसान सजदे में दरिंदों के जैसा बैठे। और तकरीबन दरिंदे या जानवर जिस खोलेंगे, जो जैसा कि भेड़िया है, कुत्ता है, शेर है, ये दरिंदे हैं, दरिंदे जो खाते हैं दूसरों को, ये सब ऐसा बैठते हैं, हाथ नीचे रखते हैं। तो कहा दरिंदों के ऐसा नहीं हाथ उठाना चाहिए, ठीक है, इस बात का। अब वो काम जो नमाज को बातिल कर देते हैं, खराब कर देते हैं, बेकार कर देते हैं, कमजोर कर देते हैं, मकसद को खत्म कर देते हैं उसकी, वो काम भी, ये तो नापसंदीदा काम थे, नहीं करना चाहिए नमाज में ये सब। अब वो काम जो इस तरह करते हैं, जिनके बारे में कसरत से लोग सवाल करते हैं, गलत फहमियाँ होती हैं और लोग धड़ल्ले से इस पर अमल कर रहे हैं, वो काम आपके सामने रखता हूँ। नमाज का कोई रुकन छूट जाए, ठीक है, बशर्त ये कि फौरन याद आ जाए या नमाज में याद आ जाए, ठीक है, उससे नमाज बातिल। नमाज का कोई रुकन नमाज की हालत में आप भूल जाए, नमाज में याद आ गया, अरे एक रकात शायद भूल गए, शक हो रहा कि फलां किया, तो आपने सजदे सहू कर लिया, या फिर वाकई में छूटा हकीकत में और आपने सजदे सहू कर लिया, या फिर छूट गया, जैसा कि आपने 3 रकात पढ़ के सलाम फेर दिया, कोई पीछे से आया, कहा भाई साहब वो 3 रकात ही हुई, तो आप फिर गए और रकात बांध के फिर खड़े हो गए, ठीक है, समझा। तो ये तो ठीक, ये ठीक है, इसलिए कि हाँ सजदे सहू हो जाएगा, लेकिन इससे हटकर कोई अगर आपने समझ लीजिए मिसाल के तौर पर वो भूल ही गए, सजदे सहू भी नहीं, और किसी ने कहा कि आपने तो 3 रकात पढ़ी और बहुत देर हो गई, समझ लीजिए आप चले गए, बातचीत चल रही है, ज़्यादा देर होने के बाद आपको, तो नमाज बातिल है, आपको नमाज को फिर से दोहराना पड़ेगा, वो नमाज नहीं हुई आपकी, ठीक। तो नमाज में कोई ऐसा रुकन जो छूट जाए या बहुत लंबा अरसा गुजर जाए पढ़ के, तो नमाज इससे बातिल हो जाती है, आपको नमाज दोहराना है। हाँ, नमाज में याद आ जाए या शक हो तो सजदे सहू उसको इंशाल्लाह किफ़ायत कर जाता है, लेकिन बाद में वो करना पड़ेगा। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा जो बगैर इत्मीनान के नमाज पढ़ रहा था, उसकी नमाज में कोई कमी नहीं थी, ना वो 4 के बदले 3 या 2 के बदले 1 भी नहीं पढ़ रहा था, या रुकू सजदे छोड़ भी नहीं रहा था, सिर्फ बेइत्मीनानी की वजह से। आपने क्या फरमाया मालूम, उसका हदीस के अल्फाज सही मुस्लिम की रिवायत है, आपने फरमाया इरजे फसल्ली फइन्नका लम तुसल्ली, जा वापस नमाज पढ़, तूने नमाज नहीं पढ़ी। हदीस में आता है एक शख्स आया, रकात बांधी और उसके बाद नमाज पढ़ी और आके आपसे सलाम किया, आपने कहा वालेकुम अस्सलाम, तेरी नमाज नहीं हुई। वो फिर गया, फिर खड़ा हुआ 2 रकात पढ़ी, फिर आया कहा अस्सलाम वालेकुम, आपने कहा तेरी नमाज नहीं हुई। वो फिर गया, फिर 2 रकात पढ़ के आया, फिर कहा अस्सलाम वालेकुम, आपने कहा वालेकुम अस्सलाम, तेरी नमाज नहीं हुई। उसने कहा अल्लाह के रसूल, इससे अच्छी नमाज मैं नहीं पढ़ सकता। फिर आपने कहा जब तू नमाज के लिए खड़ा हो तो तकबीर कहे, हाथ बांध, फातिहतिल किताब, कुरान सूरह फातिहा पढ़, और जो कुरान आसान हो उसे पढ़, उसके बाद अल्लाह अकबर कह के रुकू में जा, इतने देर रुकू कर कि तेरी रीढ़ की हड्डी सुकून इख्तियार कर ले, फिर खड़ा हो समी अल्लाह लिमन हमीदा, इतने देर खड़ा हो कि तेरी रीढ़ की हड्डी सुकून इख्तियार कर ले, उसके मन के सब जगह पर आ जाए, उसके बाद फिर तू सजदा कर, इतनी देर सजदा कर कि रीढ़ की हड्डी सुकून में आ जाए, फिर सजदे से उठ, इतनी देर बैठ के रीढ़ की हड्डी फिर सुकून में आ जाए, फिर दूसरा सजदा कर, इतनी देर कर कि रीढ़ की हड्डी सुकून में आ जाए, फिर सजदे से सीधे ना उठ बल्कि बैठ, और फिर उसके बाद खड़ा हो और फिर कुरान पढ़, और ऐसे ही सारी नमाज मुकम्मल कर, मतलब वो जल्दी जल्दी पढ़ रहा था, जिसके वजह से जो स्टॉपिंग टाइम है, जो रुकने का वक्त है, जिसमें सुकून रीढ़ की हड्डी अख्तियार करे, वो नहीं मिल रहा था। तो आपने कहा कि वापस जा, तेरी नमाज नहीं हुई, दोहरा उसे, 3-3 बार पढ़ाया आपने उसको नमाज। इसीलिए मैंने कहा रुकन छूट जाए, यहां तो सिर्फ सुस्ती कर रहा है, काहली से पढ़ रहा है, दुरुस्त नहीं पढ़ रहा है, जो वेटिंग टाइम होना चाहिए वो नहीं कर रहा था, आप उसको कहा कि नहीं हुआ, जा फिर से नमाज पढ़ती है, नमाज नहीं, जा फिर से नमाज पढ़ती है, नमाज नहीं, जा फिर से नमाज पढ़ती है, नमाज नहीं, तो बहुत एहतियात करना चाहिए। हमारे पास देखा गया बहुत अदम इत्मीनान, मतलब इत्मीनान के खिलाफ हमारी नमाजें होती हैं, और ऐसी नमाजें होती हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह 1.5 मिनट में 2 रकात, स्पीड देखिए आप नमाज की, 1.5 मिनट में 2 रकात, 4 मिनट में इमाम साहब 4 रकात, जबकि जब आदमी जमात के साथ होता है तो उसको सुकून इख्तियार करना पड़ता है, इसलिए कि बूढ़े जवान बच्चे और औरतें सब मिक्स है सफ़ों के अंदर, मतलब अलग अलग किस्म के लोग हैं, और हर किसी की हरकत और सकनात उतने स्पीड से नहीं हो पाते हैं, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 4 मिनट में 4 रकात हो जाती है, हालांकि पहले 2 में जमी सूरा भी रहता है 4 मिनट में,
और एक जगह तो मैंने इंतहा देखी, मस्जिद में दाखिल हुआ, इलेक्ट्रॉनिक घड़ी चालू है, बड़े बड़े डिजिट्स में आ रहा है, 1:31 और 30 से 35 सेकंड, और दूसरी पहली रकात, पहले 2 रकात के बाद का कायदा चालू है। मतलब 1:35 में दूसरी रकात का, मतलब दूसरी रकात का जो कायदा है ना, इमाम साहब कायदे में बैठे, शायद जल्दी, अब इलेक्ट्रॉनिक घड़ी में तो जल्दी खड़े ही नहीं होता कोई, क्योंकि तो वो एग्जैक्टली 29:01, 29:30, तो सब बैठे हुए, अभी आधा मिनट है, 31, 32, 31, 32, 33, वो आता 50, 55, 56, 57, 58, जब सब 0-0 होता तो सब खड़े होते मुक्तदी, अब रकात बांधे होंगे, तो 1:35 के अंदर कायदा चल रहा है। ये तो पहली 2 रकातें लंबी होती चूंकि जमी सुरा है, बात की 2 की स्पीड क्या होंगी अंदाजा लगाइए। तो मैं जब मस्जिद में खड़ा था, अब सफ तक जाने तक तीसरी हो गई उनकी, कायदे से उठ चुके, तीसरी भी कर ली, 3 मिनट में उस दिन नमाज हुई माशाल्लाह 4 रकात। क्या कहेंगे आप इसको? आपने मैंने उस शख्स को देखा, अब इत्मीनान आना किसको कहते हैं कि रुकू में आप गए, रीढ़ की हड्डी सीधी हो जाए, सुभान रब्बी अल अजीम, सुभान रब्बी अल अजीम, सुभान रब्बी अल अजीम, जब आप इतने आसानी से आहिस्ता पढ़ेंगे तो ये सुकून में आगे रीढ़ की हड्डी, समी अल्लाह लिमन हमीदा रब्बना वलकल हम्द, या फिर रब्बना वलकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन, आगे रीढ़ की हड्डी सुको, अल्लाह अकबर, फिर आपका, अब हाल तो ये कि अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, ये क्या था मालूम हमको, 2 सजदे थे, इतने स्पीड से अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह, इतने जल्दी लिया आवाज आती, खड़े हो गए, सजदे थे ये, जबकि आपने मना किया कि ऐसे सजदे ना करो जैसे कौवे ठोंग मार रहा है, कौवा देखिए कितनी जल्दी कोई चीज उखाता है जमीन पर, चुड़िया ठोंग मार रही है, कौवे की ठोंग की तरह मत मारो सजदे, ऐसा खट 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 खट, तो एहतियात करना चाहिए। तो ये तो इत्मीनान नहीं हासिल किया, तो आपने कहा हदीस में अल्फाज इरजी फसल्ली फइन्नक लम तुसल्ली, जा वापस नमाज पढ़, तेरी नमाज नहीं हुई, तो रुकू रुकन छूटने का इसलिए मैंने इसमें लाया कि उससे नमाज बातिल हो जाती है, आपको दोहराना पड़ेगा। इसी तरह दूसरी चीज, नमाज में खाना पीना ये दुरुस्त नहीं, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और कहा, सही बुखारी की और सही मुस्लिम की रिवायत है, इन नफी सलातिल लशुगला, आप फरमाते नमाज में अल्लाह ताला के साथ इंसान की मसरूफियत होती है, वो मसरूफ होता है अल्लाह के साथ, लिहाजा खाना पीना इसमें दुरुस्त नहीं होगा। अब आप कोई भी बोलेंगे नमाज में कौन खाता पीता है, ठीक, खाता पीता नहीं है नमाज के अंदर, लेकिन अगर मुंह में कुछ है तो उसको भी ना खाए, आप कुछ खा के निकले और बाद में मुंह में आ जाती है कुछ चीज़ तो भी नहीं खाएंगे आप, फिर क्या करेंगे, आ जाए तो आप निकालिए और रख दीजिए उसको अपनी जेब में, इधर उधर मत फेंकिए, जैसे कि वो गिलाजत है, आप डाल दीजिए जेब के अंदर, ठीक, समझ रहे हैं बात को, लेकिन उसको निगला नहीं जाएगा, ठीक है, उसको निकाल के आप रख देंगे बाजू। तो नमाज में खाना पीना ये भी नमाज के अमल के खिलाफ है और ये दुरुस्त नहीं होगा, तो इस बात पे भी हम जो है खास ध्यान दें, ठीक। तीसरी चीज़ जो है कि नमाज की दुरुस्तगी के अलावा हलचल करना नमाज में ये दुरुस्त नहीं है, याद रखें, नमाज की दुरुस्तगी के अलावा हलचल करना या नमाज में बात करना खास तौर से ये दुरुस्त नहीं है। नमाज की दुरुस्तगी के लिए इंसान बात कर सकता है, लेकिन नमाज में बात करना उसके अलावा दुरुस्त नहीं है। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत 238 में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है और कहता है वक़ूमु लिल्लाहि क़ानितीन, और अल्लाह के लिए जो है इत्मीनान से और सुकून के साथ नमाज को अदा करो, ठीक। और इसी तरह उसने फरमाया कि नमाज को सुकून के साथ पढ़ा करो, ठीक, अल्लाह के लिए खामोशी से खड़े रहा करो, ठीक, तो सुकून के साथ करना है। तो लिहाजा नमाज में हमें नमाज के अलावा बातचीत नहीं करना है। अब आप ये पूछ सकते हैं कि नमाज के अंदर बातचीत बोले तो ये क्या है, कौन सी बातचीत करेंगे? अब जैसा कि इमाम ने गलती किया, आप लुकमा देते हैं, लुकमा देना क्या है, बात करना था। असल फरमाया जब कोई इमाम से गलती हो जाए तो मुक्तदी क्या करे, क्या कहे, सुभान अल्लाह, तो बात करना होगी ना, सुभान अल्लाह। इमाम से जब कोई गलती हो तो मुक्तदी इशारे के लिए क्या कहेगा, सुभान अल्लाह, ठीक है। हमारे पास क्या बोलते हैं, अल्लाह अकबर, मतलब कर, कैसा नहीं करता, झुक उठ, हम उसको ऑर्डर नहीं कर सकते हैं, हम कहेंगे सुभान अल्लाह। आप गलती पर इसका, अल्लाह की जात पाक है, आप गलती कर रही है माना होता है इसका, हम बस क्या करते, अल्लाह अकबर, मतलब समझो इमाम गलती से कायदे के बगैर उठ गया, अल्लाह अकबर, तो अब आपने कहना है सुभान अल्लाह, तो लोग क्या अल्लाह अकबर, और बिल्कुल बैठे बैठे ही बोलते, उठते नहीं है, मतलब बैठने ही पड़ेगा तेको, कैसा नहीं बैठता, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अब वो कभी कभार उसको अंदाजा नहीं क्या गड़बड़ कर रहा हो, तो उठ जाता है, बैठ जाता है, खड़ा हो जाता, परेशान होता है इमाम भी बहुत देर। सबसे बेस्ट पार्ट है सुभान अल्लाह, इमाम उसके बाद भी नहीं बैठा, आपको खड़े हो जाना पड़ेगा, उससे मिल जाना पड़ेगा, समझ रहे, तो बह रहा सुभान अल्लाह। औरतों से आपने कहा कि औरतें चूंकि आवाज़ से नहीं वो करेंगी, तो औरतें क्या करेंगी,
ताली की आवाज करेंगे, और उसका तरीका ऐसा नहीं है, उसका तरीका ऐसा है, मतलब ये हाथ से इसके ऊपर वाले पुश्त पर मारा जाएगा, ये चूंकि बहुत बड़ी ताली होगी तो पुश्त पर मारा जाएगा, तो इससे इमाम समझ जाएगा कि वो गलती पर है। लेकिन अब औरतें तो पीछे है, तो फिर अब सवाल ही नहीं कि उनकी आवाज आएंगी, वो कर ले। लेकिन अगर वो कर सकती है, जैसा कि इमाम मर्द है और औरतें पीछे सफ में खड़ी है, समझ लीजिए जैसा काब रजी अल्लाह रमजान में पढ़ाया करते थे औरतों को नमाज, तब तो पूरी औरतें हैं, तो सुभान अल्लाह नहीं कहेंगी, आवाज करेंगी, इमाम समझ जाएंगे अरे मुझसे कुछ गलती हो रही है। ठीक, तो बहरहाल ये जायज बात हुई ना। इसी तरह जो है, एक मरतबा का वाकया है, सही बुखारी सही मुस्लिम की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे थे जहर की, 3 रकात पढ़ा दी, तो पीछे एक सहाबी खड़े थे और नमाज में कहा अल्लाह के रसूल क्या नमाज कम हो गई या भूल गए, ये कहा आपने, फरमाया ना नमाज कम हुई ना मैं भूला हूं, और आपने सजदे सहू किया, चूंकि ये जायज बातचीत थी नमाज में। सहाबी ने कहा अल्लाह के रसूल क्या नमाज कम हो गई या भूल गए, क्योंकि अभी वो रूल नहीं आया था कि सुभान अल्लाह, वो पता नहीं सहाबा को नहीं पता था, तो आप जो आप सब पे वही उतर रही थी, शरीयत बन रही थी, तो हो सकता है शायद जोहर 3 रकात होगी, उन्होंने डरने लगे तो पूछ लिया। आपने कहा ना मैं भूला ना जोहर कम हुई बल्कि मैं भूल गया हूँ, और उसके बाद आपने जो है सजदे सहू कराया सर। ठीक, तो आपने 3 रकात पढ़ा दी थी, तो यहाँ सहाबी ने बात की, लेकिन आपने बाद में ये नहीं कहा तुमने नमाज में बात कैसा की, कैसा बोले मेरे को, खामोश है, तो पता चला नमाज में जायज बातचीत जो जरूरत की होती है, वैसे जो नमाज की दुरुस्तगी का पार्ट है, सुभान अल्लाह कहना, लुकमा देना भी बात करने में आएंगे, जैसा कि इमाम पढ़ रहा है और उससे मिस्टेक हो जाए, सूरह काफिरून पढ़ा और वो गलत मलत हो गई, उसकी खीरत क्या पहले था क्या बाद में थी, आयत रिपीट हो गई, तो फिर आप उसको लुकमा दे सकते हैं, लुकमा दे सकते हैं। ठीक, लुकमा देने के लिए सबसे पहला हक तो उसके पीछे खड़े वाले इंसान, खड़े हुए इंसान का होगा, जो जिसने इकामत दी होगी, और उसके बाद जो भी फिर जानकार होगा, अगर उसे जानकारी नहीं तो उसने देना चाहिए। ठीक, और कुछ लोग भी दे दे तो काफ़ी, इसलिए कि जैसे उमूमन अगर मारूफ सूरे हैं, छोटे छोटे आखिरी सूरे हैं, सबको याद होते हैं, लेकिन ऐसा होता हमारे मस्जिद में, इतने लोग चिल्ला देते हैं कि वो इमाम भी भूल जाता अब जो आगे का था, सब एक साथ लुकमे देते हैं, खड़ा कर खड़ा इधर लुकमे आ जाते कि परेशान, तो जो सबसे पहले नज़दीक है वो हकदार है उस लुकमे के, और उसके बाद वाले जाहिर सी बात है उनकी आवाज़ वहाँ तक पहुँचेंगी भी नहीं ना, तो पहले वो हकदार है, तो हम इंतज़ार करें कि वो लोग लुकमा दे या उसके ताल्लुक से कुछ करें, इस बात को आप याद रखें। इसी तरह नमाज में हंसना ये दुरुस्त नहीं है, याद रखिए, मुस्कुराहट कभी आ जाए तो फुकहा लिखते हैं ठीक है, क्योंकि उसमें हंसी नहीं और एक्स्ट्रा अमल कुछ भी नहीं, कि आदमी कोई चीज़ याद आ जाए, कुछ वाक़ हो जाए और मुस्कुराहट निकल जाए लेकिन हंसा नहीं उसने, तो अभी नमाज, हाँ बस होता ही है, ये रूल भी मालूम नहीं होता कि नमाज में हंसना नहीं है, अब हंसी आ रही है और एक ने हंस दिया तो शैतान तो वहाँ रहता ही है, शैतान सबको हंसाना शुरू कर देता है। अब हो रहा ये है कि आप अपनी नमाज पूरी ख़राब कर रहे हैं और आगे और पीछे सब वालों की सबकी नमाज ख़राब कर रहे हैं, मतलब एक वेव अपॉन वेव चलती है, वो लहरों पे लहरें आती है, कहता और वो खामोश बैठ जाता, वो खामोश बैठ जाता, अब वो क्या होता, वो बाद वाला दूर तक हा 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 चल रही, फिर ये खड़ा है, फिर थोड़ी देर इसको एक लहर आती, अब मुझे नमाज में हंसी आ रही, क्या करूँगा, मानो आपको नमाज क्विट, निकल जाऊंगा इससे बाहर, क्योंकि इससे मेरी नमाज भी खराब होंगी और सारे लोगों की नमाज खराब होंगी। मैं एक मरतबा का एक वाक़ सुनाता हूँ, एक दिन ने मैंने सबसे लंबी जहर और सबसे छोटी मगरिब पढ़ी, एक ही दिन का वाक़ है, एक बार इमाम साहब नहीं थे मस्जिद में, अब क्या होना है मस्जिद का हाल, एक तो क्या करते हैं इमामत के लिए ज़बरदस्ती, चलो आगे चलो आगे चलो, वो एक आदमी कोई तो फंस जाता हूँ, उसका मसला नमाज पढ़ाने का नहीं होता, उसको डर रहता बाद में दुआ कैसे करोगे, दुआ याद नहीं रहती उसको नमाज के बाद, आगे क्यों नहीं जाते नमाज में बहुत सारे लोग, उनको नमाज पढ़ाना आती है, दुआ कौन कराएगा, वो याद नहीं रहती है, तो परेशान रहते, अब चलो बढ़ा दी, एक साहब को जोहर के लिए बढ़ा दी, जो आप जोहर पढ़ाई माशाल्लाह उन्होंने, सबसे लंबी जोहर 16 मिनट की जोहर, वो इसलिए पढ़ा रहे कि उनको लग रहा मैं बहुत जल्दी पढ़ता था, आज आराम से पढ़ूंगा, अल्हम्दु, मतलब उनसे मैंने बाद में पूछा आपने इतनी लंबी नमाज पढ़ी माशाल्लाह, आप खुद भी इतनी लंबी नमाज कभी पढ़ते नहीं, तो बोले मैं ऐसा पढ़ा था, बोले अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा पढ़ा था, बोले सब ऐसा करते हुए बहुत टाइम लग रहा था ना, तो हो गए 16 मिनट की जोहर। ठीक, अब जब वो खड़े हुए और जब सजदे कराए तो सजदे भी उतने लंबे कराए, सजदे में लोग हंस रहे, पता नहीं लंबी नमाज होगी तो भी हंसी आ रही लोगों को, अरे सजदे के अलावा कोई मस्जिद में आवाज नहीं, फिर सब एकदम खामोश खड़े, फिर सजदे में जा रहे खू खू खू, जब सजदे से खड़े हुए सब नॉर्मल, एक आदमी नजर नहीं आ रहा है कौन हंसने वाला था, कोई नहीं दिख रहा, वो बच्चों ने शुरू की हंसी, बच्चों ने क्या किया मालूम, पीछे एक बच्चा था, जब इमाम साहब सजदे में गए तो वो उठा, अरे उठो ना, तो बहुत देर से वो सजदा कर रहा है, 16 मिनट की नमाज पढ़ा रहे जोहर, बोले सजदे कितने लंबे थे उन्हें,
उसने बोल के खामोश हो गया, उठो ना बोल के, और शुरू हुई फिर हंसी। तो कोई भी रकात में कोई नहीं हंस रहा, ऐसी रकात चल रही कि एक आदमी हंस रहा नहीं, सजदे में जाते ही जो हंसी की आवाज आ रही है मस्जिद के अंदर, तब क्या करेंगे? बेस्ट पार्ट, उठो निकल जाओ भाई, हंसी आ रही निकल जाओ, छोड़ दो उस नमाज, ये बेस्ट है। वहां रहना, हंसते रहना और सबकी नमाज खराब करना बहुत बुरी बात है। बहुत बहुत से लोग होते हैं, एक तो मसला मालूम नहीं कि मोबाइल अगर बज जाए नमाज में तो बंद करना चाहिए। अगर बच जाए तो मैं ये कहूंगा आप बंद कीजिए या अपनी नमाज तोड़ दीजिए ना, खड़ा है वहां से सख्त बन के दबाते रहता, दस्ती लगाता उसको, और वो बज रहा, पूरे मस्जिद की नमाज खराब हो रही। एक तो मसला ये है कि उसको बंद कर दिया जाए, बंद नहीं कर सकते, आपको ये मसले का इल्म नहीं तो निकल जाओ ना भाई, अपनी नमाज खराब करो ना, पूरे मस्जिद को क्यों आप तकलीफ पहुंचा रहे एक मोबाइल के, समझ रहे? या तो मसले का इल्म हासिल करो या तो बंद कर दो, निकल जाओ सब में वहीं खड़े। अब उसी दिन सबसे छोटी मगरिब भी पड़ी हमने, एक साहब आए अल्लाह उन पर रहम करे उनकी मगफरत करे, नमाज के लिए उनको आगे बढ़ा दिया गया, नमाज के लिए खड़े हुए और वो नाक में से खिरत करना शुरू कर दी उन्होंने, कदीम लोग जिस तरह से खिरत करते नाक में शुरू कर दी उन्होंने, उनकी नमाज शुरू होते ही वो खिरत, पीछे बच्चों ने हंसना चालू कर दी और बच्चे तो हंस के भाग गए। उसके बाद बस एक लहर चल रही, हर थोड़ी देर एक हंसरा और वहां तक हंसी जा रही, फिर वो हंसरा वहां तक, मस्जिद में सीरियल 400-500 भर के कम से कम 70-80 लोग हंस रहे, एक भी तोड़ रहा नहीं, एक भी नहीं तोड़ा। तो मैं दो रकात तक कुछ कर सका और दूसरी रकात मैं भी निकल के भाग गया, फिर पुरानी बात भाग गया निकल, ये इतना हंस रहे लोग। और जब मैं भाग कर गया तो मस्जिद के कोने में दरवाजा बंद करके लोग लौट रहे थे उधर, मतलब वहां अभी दौर चालू ही था हंसी का। एक तो एक खीरत हंसने की बात नहीं थी, आ गई आपको हंसी, सीधा छोड़ना और भाग जाना वहां सब, तो वहां बस लोग हंसते खड़े होते, तो कभी मुस्कुराहट हो जाए, कोई वाकया याद आ गया, जैसे आप नमाज पढ़ रहे आपका ही बच्चा सामने आ गया और क्या चल रहा है, बल्कि बच्चे बहुत करते, शैतान भी उनको बहकाता है, अब हंसी आ सकती है लेकिन आप खाली मुस्कुरा रुक गए तो ये नमाज में कोई मसला नहीं, ये नमाज भी नहीं टूटी, कोई कमजोरी नहीं, यू कैन गो ऑन, आप चलते रहिए आगे पढ़ते रहिए, हंसी आ गई तो नमाज फिर तोड़ देना चाहिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है इसे मना किया, नमाज में हंसना दुरुस्त नहीं, और इसके ताल्लुक से आप समझ जो हदीस के अल्फाज है वो तबरानी की रिवायत, आपने फरमाया कहा कि मुस्कुराहट नमाज को नहीं तोड़ती, अलबत्ता कहे लगा के नमाज को पढ़ने से नमाज टूट जाती है। हंस हंस रहे आप, क्योंकि नमाज का मकसद फौत हो गया ना, आप हंस रहे हैं, नमाज आजीजी है, इनकिसारी है, अल्लाह से दुआ है, रहमत की दुआ है, अल्लाह से जो है बहुत सारी चीज़ें बंदा करता है, मशगूल होता है, उससे बातचीत करता है, और उसमें फिर उसको हंसी आ गई तो वो उस अमल के खिलाफ हो गया। मुस्कुराहट आना एक अलग चीज़ है, वो आ जाती है कभी कभार, हंसने से नमाज ज़ाया हो जाएगी, तो क्या करेंगे आप, नमाज तोड़ के चले जाएंगे, ठीक चले जाएंगे। और कुछ फुका इसी वजह से इस हदीस से लिखते हैं कि कैके मार के हंसते वजू भी टूट जाता है, क्यों आपने ने कहा कि नमाज नहीं होती मतलब वजू टूट जाता है, लेकिन बहरहाल सही बात तो है कि वजू नहीं टूटेगा, सिर्फ जो है वो नमाज नहीं होगी, लेकिन हंसने से तो फौरन निकल जाएगी, क्योंकि नमाज ही नहीं हो रही आपकी, क्यों खड़े, लेकिन यहाँ पर बराबर वो सफ में खड़ा रहा कि हंसते खड़े रहेंगे पूरा टाइम, हटेंगे नहीं, लेकिन फौरन हट जाना चाहिए। इसी तरह जो है किसी भी काम में ऐसी मशगूलियत जो इबादत के मुनाफी हो, ये दुरुस्त नहीं है, याद रखिए, जो भी कोई मशगूलियत जो इबादत के मुनाफी, इबादत के मकसद को फौत कर देती, एक्स्ट्रा एक्टिविटीज नमाज में, वो तमाम चीज़ों से रुकना चाहिए। खामोखा खुजाना ज़रूरत अलग चीज़ है, खामोखा खांसना सिर्फ गला साफ कर लेने के लिए, खांसी आ जाए तो खांस सकता है, लेकिन सिर्फ गला साफ हो जाए बल्कि बल्कि खामी गला क्या करना है, साफ नमाज कर सकते हैं ये सब अमल, ठीक। तो एक्स्ट्रा कोई भी ऐसी एक्टिविटी जिससे नमाज ज़ाया हो सकती है, ख़राब हो सकती है, वो मत कीजिए, इससे कि नमाज उससे बातिल हो जाए। अब वो काम जो नमाज में करना जायज़ है लेकिन जिसको नहीं करते हैं लोग, या जिसको गलत समझते हैं, जो गलत है वो सही बन गया, जो सही है वो गलत बन गया, ठीक, उसको समझते हैं, उनमें आज के दौर में कहूँगा सबसे पहले जो काम नमाज में, कि नमाज को सही करने के लिए जो भी आमाल होते हैं वो नमाज का हिस्सा है और उसमें कोई मसला नहीं। जिसमें सबसे पहले आज जो मसला होता है नमाज में, सबसे बड़ा खलल है मोबाइल बजना, हमारा आ गया हो, बज गया, पहले तो बंद करना चाहिए। अब बज गया तो क्या करेंगे आप, मालूम आपको, आप उसे निकालेंगे और बंद करके फिर रख देंगे, ये बिल्कुल जायज़ अमल, चूंकि नमाज के दुरुस्तगी में, समझ रहे हैं आप, निकालेंगे बंद करें, मैं इस हद तक कह रहा हूँ, बहुत सारे लोगों को देखा गया निकालते हैं, ठीक, और मैंने ख़ास तौर से जो है लोगों को देखा जो है गल्फ खलीजी ममालिक में नमाज में निकालते हैं और कट नहीं करते, सलाह रिसीव करके सलाह पता नमाज में, ये नहीं कर सकते आप कट कर सकते हैं और फिर रख लीजिए, आप कट करने में, कट करना भी और बंद करना दोनों जो भी हो सकता है आपने किया, और आपका सबको आइडिया होता है अपने मोबाइल फोन बंद कैसा होता, निकाला और डाल दिया, ये किया जा सकता है, पूरी लोगों की नमाज खराब करने से अच्छा ये अमल है। हाँ बस ये मसले का इल्म नहीं होता,
ये मसले का इल्म नहीं। अब होता क्या है, नमाज में गिरीवी टोपी बराबर उठा के पहनता हूँ लेकिन मोबाइल नहीं कट करता। नहीं नहीं गलत अमाम, फिर गिरीवी टोपी उठाना कहाँ से साबित है? कई बार गिर रही, हर बार उठते वक्त पहन रहा हूँ, फिर छोड़ दे रहा उसको भी। जब आप मोबाइल को नहीं बंद कर सकते टोपी भी नहीं उठाना चाहिए फिर। तो क्या होता है, हमको इल्म नहीं मसले का और लोग बोलते भी नहीं। जैसा मोबाइल बज गया तो क्या मस्जिद का इमाम बोल नहीं सकता उठ कर कि देखिए मोबाइल अगर बच जाए तो निकाल कर बंद करना दुरुस्त है, आप लोग बंद कर लिया कीजिए, तो कितने लोगों को इल्म हो जाएंगा ना। नहीं ये तो नहीं बोलेंगे। हाँ ये बहरहाल बोलेंगे, नमाज से पहले अपने मोबाइल फ़ोन बंद कर लीजिए, ये कहाँ इकामत के अंदर शामिल है कि मोबाइल फ़ोन कर लीजिए बंद कर लीजिए बोलने। जो इल्मी मसला ये है कि बाद में या पहले बोल दिया जाए, मोबाइल बज भी जाए तो बंद कर लीजिए, नमाज से पहले वैसे एहतियातन बंद कर लेना चाहिए। इंसान है लेकिन गफलत हो गई, उसको लगा बंद किया लेकिन उसने बंद नहीं किया था। किसी का लेके आया घर में कोई बीमार है, किसी ने कहा हैंडसेट रखो भाई तुम्हारे पास बीमार है तुम्हारे घर में कॉल की जरूरत, उसको इस्तेमाल करना आता नहीं बेचारे को, बज गया तो एटलीस्ट ये तो मालूम हो कट कर सकता है। तो ये करना चाहिए नमाज में, इसलिए कि इससे इंशाल्लाह नमाज में कोई फर्क नहीं आता। ठीक इसी तरह जो है नमाज में बातचीत करना, ठीक वो बातचीत जो नमाज की दुरुस्ती का हिस्सा जायज है। लुकमा देना, लुकमा देना, सुभान अल्लाह कहना गलती होने पर, ठीक है, या ऐसी हरकत की औरतें आवाज करें कि इमाम समझ जाए कि उससे कुछ ना कुछ गलती हो रही है, ये तमाम चीज़ें नमाज के अंदर भी याद रखिए जायज़ है, इसमें कोई मसला नहीं। ठीक इसी तरह कोई मामूली सा काम ऐसा करना जैसा कपड़ों को सीधा कर लेना, मामूली सा बकसरत कपड़ों को समेटना मना है, ये तो मामूली सा काम जो ज़रूरी भी है कपड़े के ताल्लुक से वो करने में कोई हर्ज नहीं, ये सब कर सकते हैं। एक बटन से दूसरा बटन मिल गया, जब आप उठे पूरा शर्ट ही उठ जा रहा है ऊपर, होता है ना कभी, तो खाली आपने मामूली सा खींच लिया उसको नीचे, ये हो सकता है, लेकिन ये नहीं कि आपने छोटा शर्ट पहन के पूरा टाइम खींच रहे, वो मैंने बस तफसीलात ले ली। मामूली सी कोई हरकत आप कर सकते हैं जो नमाज को सही करने के लिए। इसी तरह खांसी का आ जाना जो कि उसके बगैर चारा नहीं होता इंसान को, छींक का आ जाना जो कि उसके बगैर चारा नहीं होता है, इसी तरह जमाई का आना और उसको आपका रोक रहा है, इसलिए आपसे हदीस फरमाया जमाई को रोको उसे लेना नहीं चाहिए, ठीक ये करना। लेकिन खांसी आने पर ठीक है आप कोशिश करें कि उसको रोकें, लेकिन जो मजबूरियां हैं वो तो होंगी। छींक आने पर आप कोई अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहेंगे, नमाज में एक मरतबा एक साहबी ने छींक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको पसंद नहीं किया और कहा नमाज अल्लाह का जिक्र है, तुम अल्लाह से मशगूल होते हो तो ये ना कहो, क्योंकि वैसे तुम जिक्र कर रहे हो ना, फिर सुभान अल्हम्दुलिल्लाह बोलने की जरूरत ही नहीं थी नमाज की हालत, तो वो नहीं करेंगे। हमारे पास होता है कि नमाज की हालत में अगर छींक आ रही है तो उसको ऐसा तो भी रोकता हो नमाज के थतर कांपते, क्योंकि छींक मुश्किल होती है, और जमाई जो नहीं लेना है वो नमाजों में चालू है, कंटिन्यू नमाजों में जमाई, जो लेना है उसको रोकता है, जो नहीं करना है वो शुरू है नमाज में। जमाई लेने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, इसलिए कि आपने फरमाया जब एक मोमिन आ करता है तो शैतान उस पर सुस्ती तारी करता है, उम्मत को सुस्त, लिहाजा फरमाया जमाई ना लिया करो और आ जाए तो मुंह पकड़ कर रोको उसको, मत नहीं लेना चाहिए उसको। तो छींक है, खांसी है, फितरी जो है खामोखा डकारे नहीं लेना चाहिए, फितरी तौर से आ गई एक अलग बात, उसको भी रोक सकते हैं आप, वो ऐसी चीज़ नहीं, जिससे छींक मत रोके, छींक रोकने से बहुत सारे नुकसान होते हैं याद रखिए, लेकिन बाकी चीज़ों पर आप कंट्रोल कर सकते हैं चाहे तो, ये फितरी है। इसी तरह मजबूरन खुजली, इतनी मतलब किसी को बीमारी है, खारिश है या अचानक होती है कभी, तो थोड़ा बहुत कर लेना ठीक है, लेकिन कंटिन्यू अगर पूरी नमाज चलते रहेंगे दुरुस्त नहीं होगा, ठीक तो ये भी बहरहाल जायज़। इसी तरह सब बंदी और सब दुरुस्त करने के लिए जो हलचल होती है सब भी जायज़। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही बुखारी की बात है, एक मरतबा तहज्जुद के लिए रात में वजू करके खड़े हुए, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा ये भी आए थे, कहा आप सब कैसे रात में इबादत करते देखने, छोटे थे लेकिन देखिए आपने वजू किया, खुद भी वजू किए, आप सबने रकात बांधी, खुद भी आए वजू करके और रकात बांधी, और आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उल्टे हाथ पे खड़े होकर रकात बांध ली। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूंकि मुख्तदी सीधे हाथ पे खड़ा होगा इमाम के, अगर दो ही लोग हैं तो सीधे, और उसी से पता चलेगा कि ये मुख्तदी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की हालत में उनको इस हाथ से पीछे से पहले इसी उल्टे हाथ से इधर धक्का दिया और फिर सीधे हाथ से पकड़ के बाजू ला के खड़ा कर दिया, समझा, तालीम दे रहे हैं कि सीधे हाथ की तरफ खड़ा रहेगा मुख्तदी अगर दो है तो, उल्टे हाथ की तरफ नहीं, तो आपने धक्का दिया और इधर से पकड़ के लाकर इधर खड़ा कर दिया। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास उधर से इधर आए खड़े हुए और कहा अल्लाह के रसूल ने सूरह बकरा पढ़ ली, मैंने सोचा अब रुकू करेंगे, फिर सूरह आले इमरान पढ़ ली, फिर मैंने सोचा अब रुकू करेंगे, उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह निसा शुरू कर दी तो मैं जाके फिर सो गया। छोटे बच्चे थे ना, इतनी देर इंतजार करते रहे, सूरह बकरा पढ़ ली तो खड़े, सूरह आले इमरान हो गए और सूरह निसा शुरू हो गई तो आप गए और जाके सो गए बिस्तर। फिर सुबह जब फजर का वक्त हुआ अल्लाह के रसूल ने उठाया और कहा मेरे चेहरे पर थोड़ा सा थपथपा, कहा ऐसा नहीं करना चाहिए, एक तो रात में उठे
फिर नमाज के लिए खड़े हुए, फिर जाके सो भी, मतलब पढ़ना चाहिए था जब तुम आए थे अपने घर से, मेरे घर अपने घर रुके थे आके, छोटे थे बच्चे थे रुके थे, और फिर नमाज भी नहीं पढ़ी। तो बहरयान तो आए खड़े हुए, तो देखिए यहाँ आपने नमाज में कैसा दुरुस्त किया, इमाम थे आप तो पता चला जायज़ चीज़ों को इमाम नमाज में कर सकता है। इसमें और भी चीज़ें शामिल होती है, जैसा कि हमारे माइक का वो गिर गया निचोड़, जो भूम शुरू होता उसका फिर के कमज़ोर दिल वाला तो पता नहीं उसके उसके पल्सेस बढ़ जाते होंगे, हार्ट बीट्स उसके तेज़ हो जाते होंगे, है ना। तो माइक को उठा लिया, माइक को थोड़ा सा बहुत करा, थोड़ा नीचे कर लिया, क्योंकि बहुत पूरी मस्जिद के सौ लोग तकलीफ उठाते हैं, हज़ारों लोग जुमे की नमाज में, है ना, थोड़ा कर सकते हैं ये सब चीज़ें थोड़ा सा। इसी तरह रकात तो बांध ली, और फिर देखा सामने मोजी चीज़ें, चूंटियाँ हैं, अगर सजदा करूंगा तो काट सकती है, तो थोड़ा सा इमाम को ढाल गया बाजू, चूंटियाँ हैं ना काट सकती है ना इतनी बहुत, तो ये चीज़ें। या फिर नमाज को खड़े हो गए और गिलाजत थी, रात में बिल्ली आ गई मस्जिद के अंदर, गिलाजत करके चले गई, देखा नहीं फजर में इमाम आया खड़ा, और खड़े होने के बाद दिख रही गलत सरक जाए, ये जायज़ हरकत है, ये जायज़ है। मुक्तदी गलत खड़ा था, आप सबने उसको इधर से निकाला, जायज़ है। इसी तरह नमाज के लिए दो लोग खड़े हैं, इमाम खड़ा है, मुक्तदी बाजू आके खड़ा है, क्योंकि दो ही लोग नमाज में, तो सब बनना जरूरी है, तो सब दोनों क्यों। अब मुसल्ली आया एक और, अब उसको खड़ा होना, तो वो बाजू नहीं खड़ा होगा अब, ठीक, वो क्या करेगा मालूम, इमाम को पीछे से धक वो करेगा, तो इमाम थोड़ा आगे सरक जाएगा, मतलब आप पीछे सफ हो गई हो, इमाम आगे सरक गया। अगर आगे जगह है तो बेस्ट ये है कि अगर दो लोग खड़े हैं, दो लोग खड़े हैं तो इमाम अपने मुसल्ले से बिल्कुल पीछे वहीं खड़ा हो, उसके पीछे वाली सफ में, और मुक्तदी बाजू, जैसे कोई मुक्तदी आएगा उसको धक्का देगा, इमाम अपने मुसल्ले पे चले जाएगा, मुक्तदी पीछे सब बना लेंगे, समझ रहे आप। लेकिन इसका भी इल्म नहीं होता वहां पास, ये जायज हरकतें हैं, ये जायज आगे पीछे होना ये नहीं करते हम, और जहाँ जो नहीं करना है वो करे, टोपी उठा के रख रहे। मैंने देखा टोपी गिर के रोल होते हुए दूर गई, तो नमाज में पूरा आगे जाके भी लेके आते उसको अपने पास, जो कि नहीं करना है, और जो करना है सफों में सब बंदी के अदब में, नहीं नहीं नमाज थोड़ी हो सकता, एक इमाम और एक मुक्तदी है, तो इमाम आगे खड़ा और मुक्तदी पीछे खड़ा, ये थोड़ी नमाज होंगी, क्योंकि सफी नहीं बनी, सफ कहाँ बनी। ये मसले का इल्म होना चाहिए, ये बहुत अहम चीज़ है, याद रखिए। एक मरतबा मेरा एक कस्बे से जाना हुआ, वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह एक घराना अहले इल्म था, इल्म रखता था, बहुत छोटा दिन कस्बा, मुझे नहीं मालूम था, उसी दिन से तारुफ हुआ। फजर में गया तो एक दो आदमी नमाज पढ़ रहे फजर की, और जल्दी नमाज थी, और रास्ते पे मस्जिद थी वो, तो जब मैं वहाँ गया वजू करके जाकर बाजू खड़ा हो चुकी, मैं डरा हुआ था कि अगर मैं धक्का दूंगा तो एक नया मसला, इमाम को धक्का देने हमारे, बोलते एक नया मसला, उन्होंने रिस्क नहीं लेना, मैं खामोशी से आकर दो खड़े थे, तीसरा खड़ा हो गया। हमारे दो और भी साथी थे, बोले उन्होंने नहीं अभी खड़े हो जाओ, ये गाँवों की मस्जिद है, बहुत झगड़े हो जाते, छोटी छोटी चीज़ों पर झगड़े हो जाते हैं। जैसे ही मैं बाजू खड़ा हुआ, इमाम इल्म रखने वाला था, वो आगे बढ़ गया खुद ब खुद, वो आगे बढ़ के चले गए मुसल्ले, चूंकि वो एग्जैक्टली अपने मुसल्ले से इमामत के पीछे खड़े थे, एक आदमी बाजू, जैसे ही मैं खड़ा हुआ वो आगे चले गए, और फिर हमारे बाजू वाले खड़े हुए सब बन गए पीछे, उनको इल्म था उस मसले का। बाद में वो देखने लगे, अरे बोले आपने मुझे वो नहीं किया, मैंने कहा हमको पहले डर लगा हुआ था, ठीक है, कि आपको धक्का देते रहे, कि मैं बाजू वाला शुरू हो जाता हमको सवाब की नियत से, कि इमाम को धक्का दे रहा, इमाम को हटा रहा नमाज में, इतना बड़ा गुना। तो बोला मैंने रिस्क लेना पसंद नहीं किया कि इमाम को हटाने का, वो भी हंसने लगे, कहा नहीं सही किया आपने, बोले इल्म नहीं होता लोगों को, लेकिन इस मस्जिद में अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग इल्म रखते हैं और हम लोग ऐसा अमल करते हैं। मैंने कहा बड़ी बात है, लेकिन भाई हर जगह की हालत इस तरह से नहीं है, ठीक। तो ये आप ये हलचल जायज़ हलचल है, आप कर सकते हैं, ठीक। इसी तरह इमाम खिरत भूल जाए, गलती हो जाए तो आवाज़ देना, ये भी मैंने तफसीलात आप कर सकते हैं। इसी तरह नमाज में आपके आगे से कोई जा रहा है तो आप उसको नमाज की हालत में रोक लेंगे, ठीक है, ये जायज अमल है। हमारे पास क्या होता है, देखिए एक एक केस तो ये होता है, नमाज में आप खड़े कोई चला गया, अब वो गया तो दिल में कुछ नहीं उसको, बस दिल में। दूसरा केस दिखता नहीं गया, नमाज पढ़ रहा था मैं और चले गए मेरे सामने से, मतलब वो समझता नमाज टूट गई उसकी, तो वहीं शुरू झगड़ा। मैं एक मरतबा कुछ बड़े लोगों ने पीछे सफ बना दी, दो सफ मस्जिद में आगे बनी, रमजान का महीना था, मगरिब की नमाज थी, मतलब ये से दो पीछे कैसे खड़े हो गए लोग, बीच में दो सफे बीच में खाली है और रास्ता भी नहीं जाने का। तो मैं आगे गया और सफ में से गया, पूरा ऐसा सफ पूरा तोड़ते सबका, सफ के बीच में नमाजियों के सामने से, चूंकि जब सफ आगे खाली होंगे पीछे नमाज मुक्तदी कोई खड़ा होगा, और अगर मैं सब पूरी करने आगे जाऊं तो मुझ पर गुनाह नहीं उनकी नमाज का, चूंकि उन्होंने गलत खड़ा किया अपने आप में, चला गया। अब चला गया तो उसमें से क्या हो गया, एक ही होशियार था पूरे सफ में, बाकी सब तो खड़े थे, एक ने तोड़ दिया, टूट गए रे टूट गई नमाज अपनी, दूसरे दो नहीं तोड़ रहे, तोड़ो
और बाद में नमाज किया, क्या मौलाना समझता नहीं क्या तू हमारे सामने चले गए? मैंने कहा क्या जाहिल मामला, तुम पीछे वैसे खड़े हो गए, मतलब मौलाना को ज्यादा समझता ना, मौलाना बोल रहे ना, तो क्या जाहिल मामला तुम पीछे खड़े हो गए सब बना के? नहीं, बोले मेरे को जल्दी जाना था। मतलब अगर ऐसी सब जल्दी जाएंगे तो मस्जिद अंदर रहेंगी, उस सड़क पर नमाज पढ़ के लोग निकल जाएंगे, जल्दी थी कहते उनको, तो पीछे सब बना ली उन्होंने। हो सकता दावत होंगी, रस ज्यादा होगा तो वो दावत में से इधर नमाज सब नहीं मिलेंगी तो घर छोड़ के यहाँ आना पड़ाऊंगा। आप लगा कि यार दस्तर तो जब भी बिज जाता, सब मगरिब होते लोग पढ़ा लिया दस्तर बिज जाता तो पीछे खड़े हो गए। मैंने कहा क्या जाहिल, तुमको इतना भी नहीं समझा कि तुम ऐसी सफ नहीं बना सकते? तो कुछ नहीं, खामोश हो गया तुम, चूंकि गलती उनकी थी। और तोड़ा भी दिया उसने तो दो होते हैं, एक तो या तो दिल में कुटते हैं, दूसरा नमाज तोड़ देते हैं। आपको क्या करना है, जब कोई नमाजी के आगे से आप फरमाते हैं उस शख्स को वो रोक लेगा। हदीस के अल्फाज क्या है देखिए, सही बुखारी और सही मुस्लिम की, जब कोई सुतरे के तरफ मुंह करके नमाज पढ़ रहा हो, अब इमाम इमाम के आगे जो है वो उसका सुतरा हो जाता है, लेकिन अगर मैं अकेला पढ़ रहा हूँ तो मेरे आगे कोई चीज़ है तो वो मेरा सुतरा है, और कोई उसके आगे से गुजरना चाहे, मतलब वो सुतरे की लिमिट के अंदर से, सजदा गाह के अंदर से, तो आप फरमाते आगे से गुजरना चाहे तो इसे रोक दे। अगर वो रुकने से इनकार करे तो उस लड़े, हदीस के अल्फाज आपने फरमाया लड़ाई करे, इसलिए कि वो शैतान है जो नमाजी के सामने से जा रहा है। जायज लड़ाई है, कर सकते हैं आप, कि रोक ले, रोक देना है, ना रुके तो धक्का दे, ना रुके तो लड़ाई करे उससे कि मैं जाने नहीं दूंगा तुझे यहां से। लड़ाई मतलब आप नमाज में उसको धक्का दे सकते हैं, आप उसको मार सकते हैं कि यहां से नहीं जाने दूंगा, बाकी कहीं से भी जा। इसलिए आपने फरमाया अगर तुम में से किसी को मैं बता दूं नमाजी के सामने से जाने का गुनाह क्या है तो तुम 40 तक इंतजार करोगे। रावी कहते हैं मैं भूल गया आपने 40 दिन कहा या 40 साल कहा, मैं भूल गया, लेकिन हम 40 दिन और 40 साल को भी अगर छोड़ दें, 40 मिनट भी ले ले तो बहुत है, 40 मिनट रुके रहे इंसान कम अज कम, समझे 40 तक रुके रहोगे। रावी कहते हैं भूल गया दिन बोला या साल बोले 40, मतलब नहीं जाना चाहिए और ये जायज़ है रोकना। एक मरतबा एक सहाबी नमाज पढ़ रहे थे, दूसरे सहाबी का एक बच्चा सामने से गया, आपने उसको नमाज में ही मारा, रोका पर नहीं रुका तो उसको एक मारा, अब मारने से रोना शुरू कर दिया बच्चे ने। उसके बाद वो मिले और कहा कि तुमने मेरे बच्चे को नमाज में मारा, रो रहा था, तो कहा अल्लाह के रसूल ने कहा कि नमाज में रोको, ना रुके तो लड़ो, इसलिए मैंने उसको मारा। बच्चों को ऐसे नहीं मारना चाहिए, लेकिन हो सकता है बच्चा रोज़ ऐसी शरारत करता होगा, इसलिए सहाबी को पता है कि रोज़ करता है, तो उसको सजा देने के लिए आपने क्या, समझ रहे हो, बच्चा बड़ा हो चुका होगा, लेकिन वो क्या बच्चों को कहता ना कुछ चलो नमाजों के सामने भागेंगे, एक आध आदमी को नसीहत करना ही पड़ेंगे, तो शायद वो रोज़ करता होगा ना, उमूमी इतवार छोटे बच्चे नमाज में सामने से गए तो कुछ नहीं होता, नमाज को याद रखिए, कोई मसला नहीं होता उससे नमाज में। ये बड़ों के लिए बात कही जा रही है, बड़ों से मुराद बालिग के लिए, बालिग इंसान 10 साल के बाद हो जाता, 10 साल का होता है, ठीक है, लेकिन अगर छोटे बच्चे हैं नमाज में सामने जाते कुछ नहीं होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे, हद हसन हद हुसैन और उमामा आपकी जो नमासी थी ये नमाज में आ जाया करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा गया कि कभी कंधे पर बैठ जाते हैं, कभी गर्दन पर दोनों तरफ डाल के बैठ जाते हैं। एक रिवायत में आता कि एक मरतबा एक सहाबी ने कहा कि हमने अल्लाह के रसूल के साथ सजदा किया, इतना लंबा सजदा अल्लाह के रसूल ने किया कि मैंने दिल में सोचा कि अल्लाह के रसूल की वफात तो नहीं हो गई, और फिर मैंने सजदे में से सहाबी कहते सर उठाया तो सर उठा के देखा तो हसन और हुसैन दोनों कंधे पर बैठे हुए, अल्लाह के रसूल सजदे में हैं और दोनों नवासे आके सर पर बैठ गए आपके कंधे पर पैर डाल के, एक आगे गर्दन पर और एक पीछे गर्दन पर बैठा, लेकिन इतनी देर सजदा किया। फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल ने दोनों को नीचे उतारा, उतार कर नमाज पढ़ाई। नमाज के बाद वो सहाबी कहते कि एक साहब आकर थोड़ा देखने लगे, बच्चे दोनों घूरने लगे कि क्या तुम्हारे वजह से हमको लेट होते, तो आसम ने दोनों को जो है एक मांडी पे एक को और दोनों को बिठाया और कहा ये सैयदैन हैं, ठीक, ये दोनों मास्टर है, ये दोनों बड़े हैं इस कौम के, और जो इनसे मोहब्बत करता है उनसे मैं मोहब्बत करता हूँ, तो सभी खामे बैठ के चले गए। फिर तो इससे क्या पता चला, बच्चे नमाज में सामने आने से कुछ नहीं होता, पीठ पे बैठ सकते हैं, होता है ना बच्चे बैठ जाते, तो आपने हदीस में ये भी कहा अल्फाज कि बच्चे घोड़े पर बैठना चाह रहे थे, मैंने सोचा थोड़ी देर बैठ कर मजा ले ले, होता है ना बच्चों को घोड़ा बन जाओ चलो बैठ गए, तो हो सकता है अल्लाह के रसूल ऐसा करते होंगे घर में भी, अब जब नमाज में आए तो बैठ गए, तो कहा बच्चे घोड़े पर बैठना चाहते थे मैंने सोचा थोड़ी देर इंतजार कर लो बच्चे मजा ले ले, इस वजह से आपने सजदे को लंबा कर दिया। इसी तरह एक रिवायत में आता फर्ज नमाज के लिए निकले, आपकी नमासी उमामा आपको छोड़ नहीं रही थी, आप उसको गोद में लेके नमाज के लिए, गोद में वो आप समझ थी, आपने अल्लाह अकबर कहा वो गोद में बैठी और आपने क्याम किया, उसके बाद आपने अल्लाह अकबर कहा नमासी को बाजू रखा और रुकू किया,
फिर आपने दोनों सजदे किए। जब आप सजदे से उठे तो फिर वो चिपक गया आकर, तो आपने उसे गोद में लिया और खड़े होकर नमाज पढ़ी। ये जायज हरकत थी। ये बात किसके लिए लागू होगी मालूम आज के दौर में? माँ अकेली है घर में, बच्चों को अकेला आप छोड़ नहीं सकते, याद रखिए। आप नमाज के लिए खड़े होंगे, वो छुरी हाथ में ले लेंगे जाकर, वो डस्टबिन के अंदर कुछ कर देगा, भरी हुई पानी की टाकी है, बकेट है पानी की, उसे मुंह डाल दिया, वॉशिंग मशीन चालू कर दिया जाकर, कुछ भी करते हैं बच्चे। तो माँ क्या करेंगी? चलो नमाज पढ़ने का, आओ बड़ा, गोद में लिया, अल्लाह अकबर, बच्चा गोद में आपकी। बहुत सी औरतें बोलती हैं नमाज कैसा पढ़ना, बच्चा बहुत जिद्दी है, सुनता नहीं है ना। सुन्नत में तरीका, ये फर्ज नमाज आपने पढ़ाई। अब एक साहब एक दिन बोलने लगे, ये नमाज में जो है जो लोग बोलते बुखारी पे अमल करना और इस पे अमल करना, इनको बुखार चढ़ा हुआ है बुखारी का बोले, और ऐसा है वैसा है, जाओ बोले बच्चों गोद में लेके नमाज पढ़ो बोले जाओ। अल्लाह के रसूल पढ़ते थे। मैंने कहा ठीक है, जब बच्चे रहेंगे तो हम पढ़ेंगे ना गोद में लेके। हदीस यही सिखा रही है ना उनको। जैसा कि मैं घर से बाहर निकला, मेरी बीवी अस्पताल में है, मेरा एक छोटा सा बच्चा मेरे साथ है, और नमाज का भी टाइम हो गया, अब क्या करूं, नमाज छोड़ूं या पढ़ूं? तो मैं बच्चे को लेके पढ़ूंगा, जाके मस्जिद में जाऊंगा और लेके पढ़ूंगा गोद में उसको। अब है मेरे पास जवाब उसका, खामोखा नहीं। हदीस में क्या सुन, रास्ते जाते थे बच्चों को उठा के नमाज में फिर लेके पढ़ते थे, जरूरत के तहत है, सिंपल। वही साहब एक दिन बयान देने लगे हसन और हुसैन की फजीलत, कि कहा ये हसन और हुसैन आ जाते थे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीठ बैठते थे नमाज में, सामने जाते थे, हसन उनको लेके नमाज पढ़ते। मैंने कहा अब क्या हुआ, अब फजीलत बयान करने में हसन और हुसैन की, अब बराबर वो रिवायतों को बयान करते हो? यस, इससे तो मसाइल निकल रहे हैं। तो एक इंसान जो है नमाज में अगर बच्चे को लेना हो और उसकी वजह से कोई हरकत पड़े, जायज हरकत है। एक माँ है अकेली, बच्चा है घर में, एक बड़ा है एक छोटा है, दोनों लड़ सकते हैं आपस में। चलो बड़ा बाजू खड़े करो, चलो इधर से आओ, छोटे को आपने गोद में ले लिया, नमाज नहीं छूटेंगे। या फिर सामने बिठाइए, यहाँ से हल्ला नहीं। अगर आपको पता है बच्चा नहीं हलता तो ठीक। और बहुत सी औरतें पूछती है नमाज को खड़े हो गए, बच्चा पास से चला गया, अब रिस्क है, डर है, खाना बन रहा है, फला है, क्या करे? नमाज को तोड़ दे आप, इंसानी जान सबसे अव्वल है, याद रखिए। नमाज तोड़ दे, बच्चे को लाए और गोद में लेके पढ़े। फिर आपको पता है भाग जा रहा, रेंगना शुरू कर दिया, अकेली आप गोद में लेकर पढ़े, सुन्नत से साबित है ये चीज़। आप समझिए, नमाज की एक बार जिद छोड़ नहीं रही थी, आपने गोद में लेकर पढ़ा। इस्लाम बहुत आसान है, याद रखिए, ये सख्त और मुश्किल दीन नहीं। ये ऐसा भी नहीं है कि आपके फ़राइज के लिए आपको जिंदगियों को दाव पे लगाना पड़े, कि आप ट्रेन में नमाज पढ़ना चाह रहे, बच्चा आप कहीं भी चल जा रहा, आप ट्रेन में नमाज नहीं तोड़ सकता, बच्चा कहाँ गया, वो फिक्र भी लगी तो नमाज थोड़ी हो रही आपकी। सानी जहन तो अपने बच्चों की हिफाजत में, सामान की हिफाजत में, सामान को सामने रख दिया, बच्चे को बीच में ला के बैठा दिया और फिर नमाज शुरू की, बच्चा भी सामने, सामान भी आराम से, इतमान से नमाज पढ़ी। ये समझने की जरूरत है, ये जायज़ हरकतें हैं जो कर सकते हैं। तो आगे से गुजरने वाले क्या करना है, रोकना है। नमाज की हालत में मूजी चीज़ आ गई, नुकसानदेह चीज़, सांप, बिच्छू या कोई ऐसा कीड़ा काटा जो नुकसानदेह होता है, तो आपसे मैंने फरमाया और कहा, हदीस के अल्फाज हैं, आपने कहा कि इसे फौरन कत्ल कर दो। हदीस के अल्फाज इस तरह से, सुनन तिर्मिज़ी की जो रिवायत है, आपने फरमाया नमाज में दो चीज़ें, सांप और बिच्छू आ जाए तो उसे कत्ल कर दो, क्योंकि ये ख़तरनाक है। आप नमाज में खड़े, आप बाद में भी अगर मारेंगे और कहीं छुप गए घर में जाके, तो कितने दिन तकलीफ होती है आदमी को, कहाँ चले गया, बच्चों की जान का डर, ये डर, फौरन मार दो। आपने कहा नमाज में भी आप इनको मार सकते हैं। जैसे आप नमाज की हालत में कोई चीज़ बाजू लेके आपको लगता है कि शॉर्ट में ख़त्म हो जाएगा तो वो कर दीजिए, लेकिन सांप जाहिर सी बात है ऐसी चीज़ नहीं होती, बिच्छू हल्लू चलता है, जाहिर सी तो आपको नमाज तोड़ भी सकते हैं। नमाज तोड़ दीजिए, उसको ख़त्म कीजिए, आकर अपनी नमाज कंटिन्यू करें। ठीक, आप समझिए, हदीस से फरमाया आप नमाज पढ़ रहे थे और आपको बिच्छू ने आके काट लिया, आपने कहा अल्लाह बिच्छू पर अखरब, इस पर लानत करें, ये अम्बियाओं को भी नहीं बख्शते, और आपने इसको मार दिया। ठीक, और फरमाया अगर कोई बिच्छू और सांप को नमाज में भी पाए तो क्या करे, ख़त्म कर दे, मार दे उसको, इसलिए कि ये इंसान। तो ऐसा मूजी चीज़ें हो सकती है, कुछ आ जाए, कोई और भी कीड़ा काटा जो हमारे इलाके में बहुत जहरीला होता है, सांप बिच्छू तो एकदम उमूमन जिसको कहेंगे दुनिया भर में फेमस है ये दोनों जानवर नुकसान के लिए, कुछ भी हो सकता है, कोई जहरीली मकड़ी आ जाए, हमारे पास नहीं होती, लेकिन बहुत सारे इलाकों में खलीज के या अमेरिका में उसमें बड़ी बड़ी जहरीली मकड़ियाँ होती हैं जो कि बिल्कुल सांप और बिच्छू के बराबरी जहर रखती है और उतनी ही खतरनाक होती है जान के, तो वहाँ भी इंसान तोड़ सकता है। मतलब है मूजी चीज़ जो इंसानी जान को नुकसान उठ के आप उसको कत्ल कर सकते हैं। इसी तरह जो है अगर नमाज की हालत में कोई सलाम कहे तो इंसान हथेली से उसका जवाब भी दे सकता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा गया, सुनन तिर्मिज़ी की रिवायत है, आप वो किसी ने सलाम किया और आपने उसको हथेली से जवाब दिया। ठीक, तो नमाज के अंदर कोई सलाम कर दे तो आप उसको हथेली से जवाब भी दे सकते हैं, और ये अमल बाद के दौर में सहाबा से भी मिलता है कि सहाबा इस तरह से कोई मस्जिद में सलाम करता तो उसको जवाब दिया करते, सीधी हथेली को उठाकर नमाज की ही हालत में। ये बहरहाल जायज़ हरकतें हैं जो की जा सकती है, वो थी जो मना है और वो थी जो नमाज को बातिल करती है। तो आज तीन बातें हमने देखी, वो
आमाल हरकत और सकनात जो नमाज़ में दुरुस्त नहीं, जायज़ नहीं है, वो अमल जो बातिल करते हैं, और वो अमल जिसको हम समझते हैं गलत है लेकिन वो जायज़ हैं, और वो तमाम बातें कुछ ना कुछ हद तक मैंने कोशिश की कि जमा करके रखूं। हो सकता है कुछ बातें चूकी हो, तो सवाल जवाब के सेशन में हम उसको कंप्लीट जो है उसमें सवाल कर सकते हैं। इसी पर अपनी बात को ख़त्म करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह सुब्हान तआला जो कुछ कहा सुना गया उसे अमल की तौफीक अता फरमाए, हम तमाम के दीन इस्लाम को संभलना, समझना और उस पर अमल करना आसान करें। हमें अपनी नमाज़ों को खुशी और खुजू के साथ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। जब तक हमें ज़िंदा रखें, इस्लाम और ईमान पर ज़िंदा रखें। खात्मा हमारा ईमान पर हो। आखिर दावाना अलहमदिल्लाबिलमीन सुबहाना रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाह।